Okay, good afternoon students, and welcome to my episode of this month's theme of the YouTube lectures. This month's theme is obviously organization, so I'll be talking about public service commissions, their composition, their constitutional profile, and also we'll also engage in a bit of a critical review of the functioning of public service commissions, both UPSC and the state public service commissions. Right. Achha, now before I start this particular topic, just a bit of information for you. PrepLadder is giving you 7-day free access to our geography classes by Rohit Lodha sir. Right. So you simply have, you don't have to pay up anything for this. You simply have to sign up and you will be given 7 days free access to our geography classes. Theek hai ji? So now let us start with the principal topic that we have gathered here today for, and that is the working of the public service commissions. Right. So thoda pehle we'll talk about the historical background also. I'll give you some small information about the historical background, and we'll also talk about the constitutional perspective as well. Right. Achha, insofar as the constitution is concerned, there is a specific part in the constitution, that is part 14, which runs from Article 308 to 323. Now, this is a dedicated part that deals with the constitutional provisions regarding civil services, right, or services under the union and the states in general, right. So part 14 is the one that deals with it deals exclusively with civil services, and it runs from articles 308 to 323, right. And this is obviously because this is the part that deals with the civil services, so it is very pertinent that the provisions regarding civil service or public service commissions would also be contained over here only. In fact, the provisions with respect to the common provisions for both the UPSC and the state public service commissions are found from articles 315 to 323. ठीक है, तो ये तो ब्रॉडली मैंने बता दिया आपको कि कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कहां पे एग्जिस्ट करती हैं प्रोविजंस विद रिस्पेक्ट टू सिविल सर्विसेज, इंक्लूडिंग ऑब्वियसली द टॉपिक दैट वी आर डिस्कसिंग, दैट इज द पब्लिक सर्विस कमीशंस. करेक्ट. अच्छा, बिट ऑफ हिस्ट्री नाउ. आपका जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था 1919 का, इट प्रोवाइडेड फॉर द सेटिंग अप ऑफ एट द सेंटर ऑफ अ फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन एज द यूपीएससी यूज टू बी कॉल्ड इन दोज डेज. राइट. सो द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 प्रोवाइडेड फॉर द सेटिंग अप ऑफ अ फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन एट द सेंटर, बट देर वॉज नो मैंडेटरी प्रोविजन इन दिस पर्टिकुलर एक्ट फॉर द सेटिंग अप ऑफ प्रोविजनल पब्लिक सर्विस कमीशन, जिनको आजकल हम स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन कहते हैं. तो ऐसी कोई प्रोविजन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 में नहीं थी कि दी स्टेट्स ऑल्सो और द प्रोविंसेज एज दे वर कॉल्ड इन दोज डेज दैट दे ऑल्सो हैव टू सेट अप कंपल्सरली समथिंग लाइक अ पब्लिक सर्विस कमीशन. बट देर वॉज अ प्रोविजन इन दिस पर्टिकुलर एक्ट विच स्टेटेड दैट इफ अ प्रोविंस, as you know the states were called in those days, if a province so desires to have its own public service commission, it can do so by having a resolution passed in their own assembly. You can pass a law and create your own public service commission. And using that particular provision in the Government of India Act 1919, Madras province, which is now obviously Tamil Nadu, in 1929 became the first province in the country to have a separate public service commission. So this is a bit of an information on which a question can be asked obviously in the prelims. Let me just repeat this thing, that the Government of India Act 1919 provided for the setting up of a federal public service commission at the center. So because the 1919 act was something like the constitution of India in those days, so there was a provision for the creation of a federal public service commission, but this did not contain the provision for creation of a provisional public service commission. The option over there was that the states, if they so desire to have their own public service commission, they can create it statutorily by having a law passed in their own legislature, and using that provision Madras in 1929 became the first state to actually do. Right. अच्छा, 1919 Act में क्या provided था? A federal public service commission has to be set up, right? But you know the fact that there is something provided for and that it is actually set up, तो इसमें तो बहुत difference रहता है. In fact, even though the 1919 Act provided for the setting up of this FPSC, so to speak, it took almost 7 years before this thing was actually set up. So the FPSC was finally set up in 1926, and finally on the recommendations of something called the Lee Commission of 1920.
फोर तो काफ़ी डिले हो गया था सेटिंग अप होने में, उनके फैक्टर्स के अंदर मैं नहीं जाऊंगा, दैट इज टू मच ऑफ अ डिटेल, नॉट रेलिवेंट फॉर पीपल फ्रॉम फॉर जनरल स्टडीज, सो आई विल नॉट गो टू दोज फैक्टर्स, राइट। सो अल्टीमेटली द एफपीएससी वॉज सेटअप इन 1926 ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ द ली कमीशन ऑफ 1924, राइट। तो समझ आ गया आपको कि जो 1919 एक्ट है उसमें सिर्फ कॉन्स्टिट्यूशनली प्रोवाइडेड था अ पब्लिक सर्विस कमीशन एट द सेंटर, एंड द स्टेट्स इफ दे सो वॉन्ट टू हैव अनदर सिमिलर पब्लिक सर्विस कमीशन दे कैन डू सो बाय हैविंग अ सेपरेट स्टैट्यूट पास इन दिस रिगार्ड, एंड मद्रास प्रोविंस इन 1929 बिकेम द फर्स्ट वन टू डू सो, ठीक है। ये तो था जी आपका गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, देन आफ्टर दैट ऑब्वियसली केम द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935। Now this is the act that provided for the establishment of the public service commission in the country, and basically the provisions which are contained in our constitution also in part 14 with respect to public service commissions, they are basically a cut copy paste of what was given in the Government of India Act 1935. So Government of India Act 1935 provided for the setting up of an FPSC, that is the Federal Public Service Commission at the central level, provincial public service commissions at the provincial level, and it also provided for the setting up of a JPSC. JPSC would stand for, the word J standing for, Joint Public Service Commissions. That is, if two or more states are desirous of having a common Joint Public Service Commission, they can very well do so, right? So, three types of commissions were envisaged in the Government of India Act 1935. One is at the Union level, which we refer to, which we today refer to as the UPSC. The Federal Public Service Commission, at the provincial level, the Provincial Public Service Commissions, and finally, if the states are so desirous, two or more states, they can also have a common public service commission to be referred to as the Joint Public Service Commission, right? Now, the same arrangement of these three types of public service commission has been also carried into Article 315 of the Constitution. Ab 315 tak pahunch gaye hain. So let us now, you know, look at the basic constitutional provisions with respect to the structurization of public service commissions, the composition, the appointment of the members, the size of public service commissions, who appoints, removal process of public service commission members, the functions of public service commissions, how independence of members of public service commissions is secured, etc., etc. So we'll cover all these points will get covered as we go through the length and breadth of the articles that deal with public service commissions, right? So we'll start firstly with the first article 315, which says, अब उसके clause 1 में ही लिखा हुआ है कि there shall be a UPSC, Union Public Service Commission, and for the center, for the union obviously, and for every state there shall be a state public service commission. But इसी particular article के subsequent clause में क्या लिखा है, if two or more states they want a joint public service commission, so they can also have a joint public service commission. And what is the mechanism and the procedure provided in this article 315 as to how a JPSC, a joint public common public service commission, those states ki kaise create ho sakti hai. So agar let us say two states ne create karna hai, state A or state B ne, to both the states have to have a resolution. Ek resolution adopt karni padegi. Resolution kahan pe adopt karni padegi? In the legislatures of the two concerned states, if they want to have a joint public service commission. So they will have to firstly adopt a resolution in this regard, but the very fact that they have adopted a resolution will not have the outcome or the effect of creating the JPSC. Once the resolution has been passed by the legislature of the concerned states, then it is parliament by law. So by law here simply means a law passed by simple majority. By law may create a joint public service commission. So in a sense, you know, you can say that UPSC and SPSC, State Public Service Commissions, I'll be using these acronyms as I go through. So UPSC to pata hi aapko, it's the principal body which conducts your examinations, sabko hi pata hoga. And plus of course, the State Public Service Commissions, to uske liye acronym mein use karunga SPSCs, right? So aapki jo UPSC aur SPSCs hain, ye to constitution mein mentioned hai, ye to create honi honi hai, right? JPSC ki jo creation hai, it is contingent upon firstly at least two states agreeing for it. एन एग्रीमेंट कैसे करनी है, ऐसा नहीं कि चीफ मिनिस्टर टू चीफ मिनिस्टर एग्रीमेंट हो जाएगी, सॉरी द एग्रीमेंट हैज टू बी सैंक्शन बाय रेजोल्यूशन पास बाय द लेजिस्लेचर्स ऑफ द कंसर्न स्टेट्स, और रेजोल्यूशन पास होने के बाद भी द जेपीएससी विल नॉट बी क्रिएटेड, इट इज पार्लियामेंट विच विल पास अ बिल बाय सिंपल मेजोरिटी, सो पार्लियामेंट बाय लॉ विल ऑब्वियसली हैव क्रिएट द जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन. तो इन अ सेंस, यू नो, देखो प्रोविजन फॉर जेपीएससी तो एग्जिस्ट इन द कॉन्स्टिट्यूशन, बट बिकॉज इट इज क्रिएटेड बाय पार्लियामेंट बाय लॉ, जेपीएससी कैन ऑल्सो बी रेफर टू एज अ स्टैट्यूटोरी body, although the provision for the JPSC actually exists in the constitution itself, right? Achha, now abhi the next obvious question that can well up in your mind is ki do we actually have joint public service commissions. Ye jo provision hai na article 315 ki that deals with the creation of joint public service commissions, it has practically remained a dead letter. Ye defunct provision hai, ye joint public service commission ka device use nahi hua hai India mein.
यू नो व्हाट आई कैन थिंक ऑफ इज दैट आफ्टर द सेपरेशन ऑफ आफ्टर द कार्विंग आउट ऑफ हरियाणा फ्रॉम पंजाब, ठीक है, हरियाणा वाज कार्व्ड आउट ऑफ पंजाब ओनली फॉर अ ब्रीफ पीरियड आफ्टर द सेपरेशन ऑफ हरियाणा फ्रॉम पंजाब, पंजाब एंड हरियाणा हैड फॉर अ वेरी ब्रीफ पीरियड हैड अ जॉइंट पब्लिक सर्विस कमीशन, बट देयर आफ्टर दे सेट अप देयर ओन सेपरेट पब्लिक सर्विस कमीशन, ठीक है जी। तो जेपीएससी की प्रोविजन तो एग्जिस्ट करती है कॉन्स्टिट्यूशन में, बट दिस इज अ प्रोविजन विच हैज बाय एंड लार्ज नॉट बीन यूज्ड, राइट। अच्छा, आप 315 के अंदर एक और इंटरेस्टिंग सी प्रोविजन है, आर्टिकल 315 ये भी कहता है कि यूपीएससी ऑन अ रिक्वेस्ट by the governor, yeah, from the governor of the state, governor of the state, yeah, this means the state government only, not the governor per se, right, and with the approval of the president of India, right. So what is article 315? It's a very longish article, multiple clauses in SK, right. So one of the clauses of 315 says what? That the UPSC, on a request being made by the governor of the state, which means the state government, and with the approval of the president, may agree to serve all or any of the needs or functions of the state public service commission. अब यू नो कितना, देखो कितना यूनिक सा प्रोविजन है, यूपीएससी आपने क्रिएट किए टू डील विद ऑल एस्पेक्ट्स ऑफ रिक्रूटमेंट, कंडक्टिंग एग्जामिनेशंस फॉर एंट्री इनटू वेरियस सर्विसेज अंडर द यूनियन, सिमिलरली द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन हैज बीन क्रिएटेड टू डू द सेम फॉर द सर्विसेज अंडर द स्टेट। तो वाई वुड देयर बी एक्चुअली बी ए कंडीशन वेयर द स्टेट गवर्नमेंट इज रिक्वेस्टिंग द यूपीएससी की भाई इंस्टेड ऑफ आर ओन एसपीएससी परफॉर्मिंग दीज फंक्शंस फॉर अस, आई मीन यू शुड परफॉर्म दीज फंक्शंस। तो व्हाट डज दिस प्रोविजन इन आर्टिकल 315 से? That if a request is made by the state government and with the approval of the President of India, UPSC can agree to serve all or any of the needs of the public service commissions of the state. मतलब अगर आपके पास public service commission exists करती है state में, तो फिर ये क्यों आप UPSC को ये request कर रहे हो कि UPSC should conduct examination for the state civil services or UPSC should perform the functions which the state civil public service commission was supposed to perform, right? तो ये वाली provision भी कोई बहुत ज़्यादा use नहीं हुई है। I can recall some instances in 1975. The state of Sikkim made such request and obviously the UPSC agreed to this request for the for the simple reason that Sikkim had just become a part of our country, right? So us samay Sikkim absorb hua tha India mein, so it is quite possible that at that time they were not in a position to hold their own examinations in terms of the right kind of people to be recruited for various civil services, correct? So Sikkim made this request under article 315 in 1975 कि भाई द यूपीएससी शुड हेल्प देम इन मैनेजिंग द फंक्शंस ऑफ द एसपीएससी, यूपीएससी ही परफॉर्म करे वो फंक्शंस, एंड दिस रिक्वेस्ट वाज एक्सीडेड टू, इट वाज एक्सेप्टेड एंड इट वाज दिस रिक्वेस्ट वाज कैरिड आउट आल्सो, राइट। बट सिमिलरली इन 2008 माय ओन स्टेट पंजाब मेड दिस रिक्वेस्ट, राइट। अच्छा, अब इस समय यूपीएससी डग इन इट्स हील्स, यूपीएससी ने कहा कि ये नहीं करेंगे हम अब, राइट। ऐसे तो इट विल सेट अ वेरी डेंजरस प्रेसिडेंट दैट एवरी टाइम एनी स्टेट वुड स्टार्ट रिक्वेस्टिंग द यूपीएससी, विच इज एज सच अ वेरी वेरी यू नो बिजी बॉडी, इट इज कंडक्टिंग सो मेनी एग्जामिनेशन, सो मेनी अदर थिंग्स इट इज आर एक्सपेक्टेड ऑफ इट। तो इफ दे अलाउ सच थिंग्स टू हैपन कि वेयर एनी स्टेट एट एनी पॉइंट ऑफ टाइम कैन मेक अ रिक्वेस्ट एंड देन यूपीएससी हैज टू डू इट, तो इट विल सेट अ वेरी बैड अनहेल्दी प्रेसिडेंट, राइट। अच्छा, ये 2008 में पंजाब गवर्नमेंट ने क्यों रिक्वेस्ट किया था, राइट? हालांकि इसके ऊपर कुछ ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट ऑन द बेसिस ऑफ न्यूज़पेपर रिपोर्ट्स मेनी पीपल सेड, आई कांट वाउच फॉर दिस इन्फॉर्मेशन, दैट द बेसिक थिंग विच वाज रिपोर्टेड इन सम न्यूज़पेपर्स वाज दैट जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं और जो चेयरपर्सन हैं स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के, उनके बीच में बन नहीं रही है, राइट। तो बिकॉज ऑफ दैट यू नो पॉसिबली द चीफ मिनिस्टर हैज रिक्वेस्टेड द यूपीएससी टू टेक ओवर द फंक्शंस ऑफ द पब्लिक सर्विस कमीशन। हालांकि ये आई कांट वाउच फॉर इट, आई कैनॉट से विद इट, आई डोंट हैव एविडेंस ऑफ दिस, बट आई एम ओनली एकोइंग द सेम सेंटीमेंट which was expressed in some of the newspapers of those days, right? So 75 mein jab Sikkim mein request ki, tab to maan liya UPSC ne, but 2008 mein jab Punjab ne aisi request ki, to they shot it down completely, ki simply because, well, the idea wasn't simply because the state government and the UP and the public service commission of the state are not able to get their act together, aapas mein wo kaam nahi kar pa rahe hain, cooperate or coordinate nahi kar pa rahe hain, so this is no ground for you to tell us that we should take over your functions, we are as such overburdened with so many functions and so many aspects of recruitment and examination that the UPSC is to conduct, so UPSC flatly refused to do this, right? So ek to ye wali provision hogi article 315 mein, right? अच्छा, अब आ जाते हैं जी हम आर्टिकल 316 पे। 316 बेसिकली टॉक्स अबाउट द अपॉइंटमेंट ऑफ मेंबर्स एंड चेयरपर्सन ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशंस, राइट। अच्छा, ये आर्टिकल शुरू ही इस बात से होता है कि जो मेंबर्स होंगे आपके यूपीएससी के, और अगर जेपीएससी एग्जिस्ट करती है तो इनके मेंबर्स जो हैं दे विल बी अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया,
while that of the state public service commission shall be appointed by the governor of the state. ठीक है, तो यहां पे जब प्रेसिडेंट मेंशन है ना, तो दिस मीन द प्रेसिडेंट कैन नॉट एक्सरसाइज दिस पावर इन हिज ओन डिस्क्रेशन. द प्रेसिडेंट ओवर हियर विल एक्ट ऑन द एडवाइस ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स. द सेम लॉजिक अप्लाइज टू द स्टेट लेवल ऑल्सो, दैट व्हेन द मेंबर्स ऑफ एसपीएससी आर टू बी अपॉइंटेड, द गवर्नर शैल अपॉइंट दीज मेंबर्स इन अकॉर्डेंस विद द ओपिनियन ऑफ, इन अकॉर्डेंस विद द एडवाइस ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट. दैट इज ऑब्वियस, राइट? सो मेंबर्स आर अपॉइंटेड इन दिस वे. अच्छा, अब एक बात यहां पे आती है कि जैसे आपके आप जो यूपीएससी है, इसके कुछ मेंबर्स होते हैं, 8-10 मेंबर होते हैं इसके, बट इज द स्ट्रेंथ ऑफ द यूपीएससी और फॉर दैट मैटर द पब्लिक सर्विस कमीशन एट द स्टेट लेवल, इज इट फिक्स्ड इन द कॉन्स्टिट्यूशन? बिल्कुल फिक्स नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में, राइट? इनफैक्ट अगर आप आर्टिकल 318 को देखोगे, वो क्या कहता है? वो ये कहता है कि द प्रेजिडेंट विद रिस्पेक्ट टू यूपीएससी एंड द गवर्नर विद रिस्पेक्ट टू एसपीएससी शैल मेक रेगुलेशंस कंसर्निंग टू थिंग्स. नंबर वन, नंबर ऑफ मेंबर्स इन द रिस्पेक्टिव पब्लिक सर्विस कमीशन एंड देयर कंडीशन ऑफ सर्विस. कंडीशन ऑफ सर्विस का मतलब वो उनकी सैलरी अलाउंसेज, रिटायरमेंट बेनिफिट्स, एक्सेट्रा एक्सेट्रा. आप दोबारा सुनो इस बात को. 318 क्या कहता है? द प्रेजिडेंट शैल डिसाइड. प्रेजिडेंट अगेन हेयर इट्स नॉट द प्रेजिडेंट डूइंग इट इन हिज ओन डिस्क्रेशन, इट इज एक्चुअली द सेंट्रल गवर्नमेंट, दैट इज द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स ऑन हूज एडवाइस द प्रेजिडेंट विल एक्ट. सेम गोज फॉर द गवर्नर एट द स्टेट लेवल ऑल्सो, राइट? बट वॉट डज 318 से? दैट द प्रेजिडेंट ऑफ द प्रेजिडेंट एंड द गवर्नर respectively for UPSC and SPSC will make regulations deciding the number of members of these two bodies. President will do so for UPSC, governors will do so for SPSC, and also make regulations for deciding the conditions of service of the members of the respective public service commissions. Ha, ek wahan pe ek caveat hai. Caveat means there is a proviso over there that whatever conditions of service have been offered to members of public service commissions, they cannot be diminished, they cannot be reduced or altered to their disadvantage during the time they are in office. Matlab kya hua ki I'm sorry, bad cough today. So any which way. So this basically implies कि भी जो governor और president हैं वो salaries, conditions of service decide तो कर सकते हैं members की, लेकिन जब decide करके offer कर दी और उनको commit कर दी, तो जब तक वो जिनको commit हुई है वो जब तक office में हैं, उनको जो commitment की गई है with respect to their conditions of service, they cannot be reduced, they cannot be altered, they cannot be altered to their disadvantage, right? तो ये बड़ी important provision बन जाती है to make sure that the functioning of the public service commissions and the members therein is somewhat independent and autonomous from any kind of undue or arbitrary influence coming from the executive or the state or the central government, right? So, jo upper limit hai, there is no cap on the number of members. Now, number of members pe koi cap nahi, jitne marzi members lagai chalo aap public service commissions ke andar, right? But there is a provision, and that provision is in Article 316. कि आप मेंबर्स को अपॉइंट तो कर सकते हो. द प्रेसिडेंट एंड द गवर्नर रिस्पेक्टिवली फॉर यूपीएससी एंड एसपीएससी कैन ऑल्सो डिसाइड ऑन द कॉम्पोजिशन एंड द स्ट्रेंथ ऑफ दीज कमीशन, बट विद द कंडीशन दैट नो लेस देन 50% ऑफ द मेंबर्स शुड बी ड्रॉन फ्रॉम अ सिविल सर्विस बैकग्राउंड. दैट मीन्स कि दीज पीपल शुड हैव वर्कड इन गवर्नमेंट फॉर एटलीस्ट अ पीरियड ऑफ विद एन एक्सपीरियंस ऑफ एटलीस्ट 10 years. तो मतलब क्या हुआ? आर्टिकल 316 कहता है कि यू कैन अपॉइंट एनी नंबर ऑफ मेंबर्स. 318 तो यही कहता है ना कि द प्रेसिडेंट एंड द गवर्नर, विच मीन द सेंट्रल एंड द स्टेट गवर्नमेंट, विल मेक दैट डिसीजन एज टू हू शैल बी, हाउ मेनी मेंबर्स विल बी देयर इन द रिस्पेक्टिव कमीशंस. 10 कर सकते हो, 20, 25, 30, कितने भी कर सकते हो, राइट? बट विद द स्टिपुलेशन, विद द कंडीशन दैट एटलीस्ट 50% ऑफ द मेंबर्स शैल बी ड्रॉन फ्रॉम अमंग सच पर्सन्स हू हैव सर्वड इन द गवर्नमेंट सेंट्रल और स्टेट लेवल, किसी लेवल पे भी, फॉर एटलीस्ट अ पीरियड ऑफ 10 years. ठीक है, तो कोई क्वालिफिकेशंस नहीं है टू बिकम मेंबर्स ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन, कोई एजुकेशनल क्वालिफिकेशंस भी नहीं है. वैसे होनी तो चाहिए, नहीं? और इन्होंने यहाँ पे लिखा है कि 50% ऑफ मेंबर्स शुड बी ड्रॉन फ्रॉम सिविल सर्विस बैकग्राउंड. दोज़ हू हैव हैड एक्सपीरियंस ऑफ गवर्नमेंट सर्विस सेंटर और स्टेट लेवल, कोई भी हो, दोज़ हू हैव हैड एक्सपीरियंस ऑफ गवर्नमेंट सर्विस फॉर एटलीस्ट 10 years. तो भी एक्सपीरियंस ऑफ गवर्नमेंट सर्विस तो एक पीओन का भी होता है, एक क्लरिकल लेवल ऑफिसर का भी होता है. तो यहाँ पे कोई ऐसा तो लिखा नहीं हुआ कि ओनली सम सीनियर ऑफिसर्स हू हैव रिटायर्ड दे शुड बी एलिजिबल फॉर सच पोजीशंस, या एक लेवल के ऊपर के ऑफिसर्स ही अपॉइंट होने चाहिए. तो ऐसा भी कुछ मेंशन नहीं है आपके कॉन्स्टिट्यूशन में. इट सिंपली सेज अ पर्सन हू हैज हैड एक्सपीरियंस ऑफ एटलीस्ट 10 years ऑफ पब्लिक सर्विस ऑफ गवर्नमेंट सर्विस इज एलिजिबल टू बी अपॉइंटेड, एंड एटलीस्ट 50% ऑफ मेंबर्स शुड बी ड्रॉन फ्रॉम दिस सिविल सर्विस बैकग्राउंड, राइट? एंड दोज सिविल सर्वेंट्स हू हैव हैड एटलीस्ट एन एक्सपीरियंस ऑफ 10 years ऑफ वर्किंग अंडर द सेंटर ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट. ठीक है, और जो इसके बाद 316 जो है बात करता है टेन्योर की, टेन्योर एंड रिटायरमेंट एजेस ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन मेंबर्स. देखो, वेदर यू आर द चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी और चेयरपर्सन ऑफ एसपीएससी, वेदर यू आर एन ऑनररी मेंबर ऑफ यूपीएससी और एन ऑनररी मेंबर ऑफ स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, टेन्योर इन ऑल केसेस इज
6 years. तो वेदर यू आर अपॉइंटेड एज मेंबर चेयरपर्सन एट द एसपीएससी लेवल और मेंबर चेयरपर्सन एट द यूपीएससी लेवल, द टेन्योर विल ऑलवेज बी 6 years, सब्जेक्ट टू द फैक्ट देर आर चेंजेस इन रिटायरमेंट एजेस. तो रिटायरमेंट एज फॉर द मेंबर्स ऑफ एसपीएससी स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन इज 62 years, वाइल दैट ऑफ दिस इज फॉर एसपीएससी एंड फॉर यूपीएससी इट इज 65 years. ठीक है, तो रिटायरमेंट एज में एक डिफरेंशियल डाला हुआ है वहां पे. बाकी जो 6 years जो टेन्योर है वो कॉमन है फॉर मेंबर्स चेयरपर्सन एट बोथ लेवल्स, वेदर इट इज ऑफ द यूपीएससी और ऑफ द एसपीएससी. ठीक है जी. अच्छा, अब यहां पे ब्रीफली बात कर लेते हैं आर्टिकल 317 की, विच टॉक्स अबाउट द रिमूवल ऑफ मेंबर्स ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन. ठीक है. अच्छा, अब इंटरेस्टिंग चीज है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है टू इंश्योर इंडिपेंडेंस इन द फंक्शनिंग ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन. एक बार और रिपीट कर लेते हैं. प्रेसिडेंट अपॉइंट्स द मेंबर्स ऑफ यूपीएससी ऑन द एडवाइस ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट, गवर्नर अपॉइंट्स द मेंबर्स ऑफ एसपीएससी ऑन द एडवाइस ऑफ द स्टेट गवर्नमेंट. तो अपॉइंटिंग अथॉरिटी जो है वो सेपरेटेड है. अपॉइंटिंग अथॉरिटी फॉर यूपीएससी इज सेंट्रल गवर्नमेंट इन इफेक्ट, सब्सटेंटिवली स्पीकिंग सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ही है, ऑल्दो इट इज डन फॉर्मली थ्रू द प्रेसिडेंट. राइट. तो सिमिलरली द अपॉइंटिंग अथॉरिटी इज बेसिकली विद द स्टेट गवर्नमेंट. व्हेन इट कम्स टू स्टेट, किसी को रिकमेंड किया अपॉइंटमेंट के लिए पब्लिक सर्विस कमीशन एट द स्टेट लेवल और वो फिर शायद चीफ मिनिस्टर के अकॉर्डिंग काम नहीं कर रहा एंड द चीफ मिनिस्टर वुड वांट टू रिमूव हिम रिप्लेस हिम विद समवन एल्स, तो वो ये नहीं कर पाएंगे. राइट. सो इवेंचुअली सो व्हाट इज द क्रक्स ऑफ दिस डिस्कशन, द अपॉइंटिंग अथॉरिटी इज सेपरेटेड इन सो फार एज यूपीएससी एंड एसपीएससी आर कंसर्न, बट देर इज कन्वर्जेंस ऑफ द रिमूविंग अथॉरिटी, दैट इज द प्रेसिडेंट इज द ओनली अथॉरिटी टू रिमूव मेंबर्स एंड चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी और एसपीएससी. ठीक है. हाँ, गवर्नर के पास एक सस्पेंशन की पावर जरूर होती है. सस्पेंशन इज नॉट द सेम एज रिमूवल. सस्पेंड कर सकता है वो अपने मेंबर्स ऑफ एसपीएससी को, और प्रेसिडेंट के पास भी पावर है सस्पेंशन की, तो वैसे वो सस्पेंड कर सकते हैं यूपीएससी के मेंबर्स को. राइट. तो सस्पेंशन पावर तो गवर्नर के पास है, बट द गवर्नर हैज नो पावर टू रिमूव. करेक्ट. अच्छा, अब नाउ व्हाट आर द ग्राउंड्स ऑन विच योर मेंबर्स ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन कैन बी रिमूव्ड. राइट. अच्छा, क्योंकि नॉर्मली इफ यू लुक एट अदर बॉडीज लाइक सीएजी हो गया, यू कैन लुक एट अ बॉडी लाइक सुप्रीम कोर्ट ऑल्सो और द चीफ इलेक्शन कमिश्नर इन द इलेक्शन कमीशन, यू कैन सी दैट इनका रिमूवल प्रोसेस तो बड़ा सीधा सा है. पार्लियामेंट को एक स्पेशल मेजोरिटी से रेजोल्यूशन पास करनी पड़ती है, तभी ये लोग रिमूव होते हैं. राइट. बट जो रिमूवल प्रोसेस फॉर पब्लिक सर्विस कमीशन मेंबर्स हैं, इसमें थोड़ा सा एक डिफरेंशियल है. इन द सेंस, अगर एक स्पेसिफिक ग्राउंड पर रिमूव करना है तो प्रोसीजर डिफरेंट है, और अगर किसी दूसरे ग्राउंड पर रिमूव करना है तो प्रोसीजर डिफरेंट है. राइट. सो लेट्स हैव अ लुक ओवर हियर. फर्स्टली लेट्स, ये समझ आ जाएगा आपको अभी, व्हाट आर द ग्राउंड्स on which Public Service Commission members can be removed. अब पहले ground की बात करते हैं. First ground is, this is called misbehavior. अच्छा, misbehavior not in the sense that you know you've come to understand the expression misbehavior, like a misbehaved child in a class, तो वो नहीं. Misbehavior basically here includes all aspects of अनएथिकल एक्शन. तो अनएथिकल एक्शन में आपकी करप्शन भी हो जाएगी, ब्राइबरी भी हो जाएगी. स्टेट लेवल पे तो पब्लिक सर्विस कमीशन के अंदर कितने स्कैंडल्स हुए हैं, कितने मेंबर्स को आपके प्रोसिक्यूट किए गए हैं अंडर द प्रिवेंशन ऑफ करप्शन एक्ट एक्सेट्रा. दैट इज एन एग्जाम्पल ऑफ मिसबिहेवियर. मेरी अपनी स्टेट के अंदर एक बड़ा फेमस स्कैम हुआ था आज से 20-22 साल पहले. दैट वॉज देर वॉज अ टाइम वेन देर वॉज वन जेंटलमैन बाय द नेम ऑफ रवि सिद्धू, हु वॉज द चेयरपर्सन ऑफ पंजाब पब्लिक सर्विस कमीशन, और उनके अगेंस्ट बड़ी एलिगेशन लगी थी ऑफ करप्शन and then he was subsequently prosecuted also and removed also. Right. So, agar the first ground for removal is misbehavior, which covers practically every aspect of unethical action, including bribery, corruption, favoritism, etc. But if a member of a public service commission, whether at the union level or the state level, is to be removed on grounds of misbehavior, then firstly, a reference has to go to the Supreme Court. Supreme Court ke paas ek reference jayegi. And Supreme Court will then carry out an investigation ki jo bhi charges or allegations lagi hai us concerned member ke against, is there any merit in those charges? Are these charges substantiated by corroborating evidence or not? If the Supreme Court finds that the charges against that person have been sustained, that means they have been proved, sufficient evidence exists, then they can recommend to the government ki uske baad phir government can remove them. Right. So if the first ground for removal is misbehavior, you understand the meaning of misbehavior. But in case if the president is the government is keen to remove a member on this ground, then a reference first has to, the case file has to go to the in layman words, case file has to go to a reference has to go to the Supreme Court. Supreme Court will conduct an investigation to establish whether that individual person is guilty of misbehavior. If they establish, then the government can, president can go ahead and remove it. Right. Now apart from misbehavior, what are the other grounds on which members of Public Service Commission can be removed? Again, emphasizing the point that the removing authority is only the President of India. Right. So what are the other grounds on which the members and chairperson of Public Service Commissions can be removed? Second ground is, you can see over here, insolvency.
राइट, सो दिस पर्सन इज अनडिस्चार्ज इंसॉल्वेंट. अच्छा, इंसॉल्वेंसी का मतलब क्या होता है? इंसॉल्वेंसी मीन्स द पर्सन हैज गॉन बैंकरप्ट, दिवालिया निकल गया उसका. यू नो यू वुड से दैट एक आदमी का दिवालिया निकल गया, उसके पैसे खत्म हो गए, पर्सनल फाइनेंशियल ही कुड नॉट मैनेज हिज पर्सनल फाइनेंसिस प्रॉपरली, तो ही इज ऑलरेडी यू नो सफरिंग फ्रॉम अ लॉट ऑफ फाइनेंशियल मिजरी, मिजरी इन जनरल ऑल्सो. वी वॉन्ट टू कंपाउंड हिज मिजरी बाय इवन रिमूविंग हिम फ्रॉम पब्लिक सर्विस कमीशन. बट पब्लिक पोजिशन के ऊपर ना यही एक चीज रहती है. इफ़ अ पर्सन मे बी अ मैन ऑफ इंटेग्रिटी, राइट, ही मे बी अ पर्सन ऑफ अनइम्पीचेबल इंटेग्रिटी एंड ऑनेस्टी, बट द प्रॉब्लम इज इफ ही हैज बिकम कम्प्लीटली बैंकक्रप्ट, सो देर इज अ लाइकलीहुड, हम चाहते ही नहीं ऐसी सिचुएशन बने, तभी यह प्रोविजन है, देर इज अ लाइकलीहुड दैट दैट पर्सन मे बी देन टेम्प्टेड टू मिस यूज हिज पोजिशन एज मेंबर और चेयरपर्सन ऑफ द पब्लिक सर्विस कमीशन, मिस यूज हिज पोजिशन टू इम्प्रूव हिज financial profile, financial status, or improve his financial position in general. So that is why you will find that, you know, insolvency is one of the grounds for removal of a number of constitutional authorities, right? So if he has become insolvent, that is, he has become bankrupt. Number three, if he engages in paid employment, this is paid employment. What is paid employment over here? देखो, यूपीएससी और एसपीएससी के अंदर अगर आप नौकरी कर रहे हो, है तो जॉब ही ना, तो वो तो पेड एम्प्लॉयमेंट है. बट इफ यू एंगेज इन एनी अदर पेड एम्प्लॉयमेंट आउटसाइड द ड्यूटीज ऑफ योर ऑफिस, आउटसाइड द ड्यूटीज ऑफ द ऑफिस का मतलब क्या हुआ? एक तो आप यूपीएससी के मेंबर या एसपीएससी के मेंबर चेयरपर्सन हो, साथ ही में किसी प्राइवेट कंपनी के अंदर वाइस प्रेसिडेंट भी लगे हुए हो, तो इफ यू एंगेज इन एनी पेड एम्प्लॉयमेंट आउटसाइड द ड्यूटीज ऑफ योर ऑफिस, दैट इज ऑल्सो ग्राउंड फॉर रिमूवल, राइट. और हमारा जो फोर्थ ग्राउंड है, ये तो कॉमन सा ग्राउंड है, इफ द पर्सन सॉट टू बी रिमूव्ड ही सफर्स फ्रॉम इनफर्मिटी, इनफर्मिटी ऑफ बॉडी एंड माइंड, यानी ही सफरिंग फ्रॉम सच डिसेबिलिटीज विच कैन बी बॉडीली, विच कैन बी फिजिकल और मेंटल, दैट प्रिवेंट हिम फ्रॉम परफॉर्मिंग द फंक्शंस विच आर विच इज एक्सपेक्टेड टू परफॉर्म, और डिस्चार्जिंग द रिस्पॉन्सिबिलिटीज विच इज एक्सपेक्टेड टू डिस्चार्ज ऑन अकाउंट ऑफ द इन्फर्मिटी एंड द प्रॉब्लम्स विद हिज बॉडी, और ही सफरिंग फ्रॉम सम मेंटल इलनेस और मेंटल प्रॉब्लम्स, तो दिस इज ऑल्सो ग्राउंड फॉर रिमूवल, राइट. नाउ सी द डिफरेंस हियर, only when the person, ye char ground samajh aa gaya aapko, char ground, the four grounds for removal of members of public service commissions, first is misbehavior, second is insolvency, third is paid employment outside the duties of his office, and fourthly infirmity of body and mind, right. Ab the distinction is that when somebody is to be removed on grounds of misbehavior, only in this situation a reference, the case file or the reference goes to the Supreme Court for investigation, right. And then only when the Supreme Court establishes the fact that the person, evidence against that person is very clinching and the person is actually guilty of misbehavior, then we can remove him. But this procedure is not applicable to either insolvency ground or paid employment outside the duties of office or infirmity of body and mind. So Supreme Court ko reference removal ke liye tabhi jayegi, sirf tabhi jayegi jab the person is accused of misbehavior and the government is seeking to remove him on this ground and this ground alone, exclusively on this ground. Baki grounds pe removal jo karna hai uske liye Supreme Court ko ki involvement zaruri nahi hai. राइट, सो दैट इज आर्टिकल 317. अच्छा, अब हम बात करते हैं फंक्शंस ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशंस की, आर्टिकल 320. देखो, पहली बात तो ये समझ लो, जो पब्लिक सर्विस कमीशंस हैं आपकी, चाहे वो सेंटर पे है, यूपीएससी है, चाहे एसपीएससी है, इनके फंक्शंस कॉमन हैं. इनफैक्ट जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर भी इनके फंक्शंस के लिए सेपरेट आर्टिकल्स नहीं है, एक कॉमन आर्टिकल है आर्टिकल 320 दैट टॉक्स अबाउट द फंक्शंस नॉट ऑफ यूपीएससी, इट सेज फंक्शंस ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन. तो सभी के लिए एक कॉमन आर्टिकल दिया गया है आर्टिकल 320, दैट मींस द फंक्शनल प्रोफाइल. इनफैक्ट ये जो मेजॉरिटी ऑफ द आर्टिकल्स जो हम कर रहे हैं विद रिस्पेक्ट टू पब्लिक सर्विस कमीशंस, इसमें डिस्टिंक्शन ड्रॉ की ही नहीं गई है. जो भी प्रोविजंस आपकी यूपीएससी पे अप्लाई करती हैं, द सेम प्रोविजंस आल्सो अप्लाई टू एसपीएससी, मीनिंग देयरफॉर व्हाट, दैट द सेम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोटेक्शंस, द सेम कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोफाइल इज एंजॉयड बाय बोथ द लेवल्स ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशंस, वेदर यूपीएससी और एसपीएससी, राइट. अच्छा, जो फंक्शंस हैं आपके पब्लिक सर्विस कमीशन के, ठीक है, तो चलो पहले हम यूपीएससी के और एसपीएससी के मैंडेटरी फंक्शंस की बात कर लेते हैं. ये आर्टिकल 320 में लिखे हुए हैं, ठीक है. अच्छा, नाउ व्हाई एम आई यूजिंग द एक्सप्रेशन मैंडेटरी फंक्शंस, बिकॉज जो आपके फंक्शंस हैं पब्लिक सर्विस कमीशंस के, दे आर एक्चुअली नीटली बाइफरकेटेड इनटू टू हेडिंग्स. पहले होता है मैंडेटरी, जो करना ही करना है, राइट. और उसके बाद जो दूसरे सेट ऑफ फंक्शंस हैं, करने तो वो भी हैं, बट वो दोज फंक्शंस आर परफॉर्म बाय द टू लेवल्स ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशंस इन देयर एडवाइजरी कैपेसिटी. मतलब एडवाइजरी कैपेसिटी का मतलब क्या हुआ, एक तो हो गया ना मैंडेटरी फंक्शंस. अब थोड़ा समझाने के लिए एग्जांपल दे देता हूं. मैंडेटरी फंक्शन फॉर एग्जांपल ये है कि बोथ द पब्लिक सर्विस कमीशंस आर रिक्वायर्ड टू, उनको करना ही है, टू कंडक्ट एग्जामिनेशंस, कंडक्ट एग्जामिनेशन फॉर रिक्रूटमेंट टू वेरियस पब्लिक सर्विसेज एंड सिविल सर्विसेज अंडर द सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट. मैंडेटरी फंक्शन है, राइट.
और जो लिस्ट ऑफ आपकी एडवाइजरी फंक्शंस है, जो वो लिस्ट भी आपके आर्टिकल 320 के अंदर ही दी गई है, द एडवाइजरी फंक्शन लिस्ट सेज व्हाट, द पब्लिक सर्विस कमीशन शैल बी कंसल्टेड ऑन दिस मैटर, दैट मींस द पब्लिक सर्विस कमीशन विल गिव एडवाइस ऑन दिस मैटर, इट शैल बी कंसल्टेड ऑन दिस सेकंड मैटर, वो मैं बताता हूँ क्या क्या है, देन ऑन अ थर्ड मैटर, तो दैट मींस द सेकंड सेट ऑफ फंक्शंस कैन बी रेफर टू एज एडवाइजरी फंक्शंस। ठीक है, तो वहां एडवाइस तो देनी पड़ेगी, लेकिन वो एडवाइस आपकी गवर्नमेंट के ऊपर बाइंडिंग नहीं है, द एडवाइस इज नॉट मैंडेटरी फॉर द गवर्नमेंट टू फॉलो, गवर्नमेंट कैन चूज टू रिजेक्ट दैट एडवाइस, लेकिन जब गवर्नमेंट उनकी पब्लिक सर्विस कमीशन की एडवाइस को रिजेक्ट करती है तो फिर उसके ऊपर एक प्रॉपर प्रोसीजर है, उसको रिजेक्ट कैसे करना है वो अभी हम आगे बात करते हैं। राइट, सो बेसिकली इफ यू लुक एट द फंक्शंस ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशंस, देयर इज अ कॉमन आर्टिकल दैट डील्स विद द कॉमन, एंड दिस आर्टिकल प्रोवाइड्स अ कॉमन सेट ऑफ फंक्शंस टू बोथ यूपीएससी एंड एसपीएससी, दीज फंक्शंस कैन बी डिवाइडेड इनटू टू पार्ट्स, द मैंडेटरी फंक्शंस एंड एडवाइजरी फंक्शंस। पहले हम बात कर लेते हैं मैंडेटरी फंक्शंस की। ठीक है, तो पहला मैंडेटरी फंक्शन तो वही है जिसका एग्जांपल मैंने अभी आपको दिया है, द फर्स्ट मैंडेटरी फंक्शन इज दैट द एसपीएससी एंड द यूपीएससी हैव टू कंडक्ट एग्जाम्स फॉर रिक्रूटमेंट ऑफ पब्लिक सर्वेंट्स एट देयर रिस्पेक्टिव लेवल, सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट। ठीक है, दूसरा, अब यह दूसरा मैंडेटरी फंक्शन बेसिकली यूपीएससी का है। देखो, अब देखो ध्यान से, why am I saying, you know, just focus on what I'm going to say at this juncture, because I mentioned something in when we were discussing article 315, to uske contrast mein isko samajhna zaruri hai, abhi samajh aayega aapko। mandatory function UPSC aur SPSC ka conducting examination to hai hi hai, right, uske over and above UPSC ka ek mandatory function hai, ab suno, when so requested by at least two states, not one, at least two states, when so requested by at least two states, UPSC, it's the duty of the UPSC to help those states in framing and implementing schemes of joint recruitment for candidates for posts, just a moment, for posts for which candidates possessing some very specialized qualifications are required। ठीक है, अब इसको समझा देता हूँ, बोर्ड पे मत फोकस करो, समझा देता हूँ। देखो, कम से कम दो स्टेट्स, ये ड्यूटी है यूपीएससी की, अगर दो स्टेट्स कम से कम, दो से ज़्यादा भी, दे रिक्वेस्ट द यूपीएससी टू हेल्प देम इन फ्रेमिंग एंड ऑपरेटिंग स्कीम्स ऑफ जॉइंट रिक्रूटमेंट फॉर सर्टन कैटेगरीज ऑफ पोस्ट इन दो स्टेट्स फॉर विच कैंडिडेट्स रिक्वायरिंग सम वेरी स्पेशलाइज्ड एक्सपर्ट ड्रिवन क्वालिफिकेशंस आर रिक्वायर्ड एंड वेयर द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशंस फील दे आर नॉट केपेबल और दे आर नॉट इन अ पोजिशन टू डू सो, तो देन इन दिस केस द यूपीएससी हैज टू हेल्प देम। अब देखो, पीछे हमने क्या किया, एक प्रोविजन क्या किया था हमने, दैट प्रोविजन वॉज दैट इफ रिक्वेस्टेड बाय द गवर्नर ऑफ द स्टेट एंड विद द अप्रूवल ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, द यूपीएससी कैन सर्व ऑल और एनी ऑफ द नीड्स ऑफ द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन। वो तो एक जनरल सा बड़ा ऑमनीबस सा आर्टिकल है, इट इज अ आर्टिकल दैट कवर्स एवरीथिंग, कि भाई अगर स्टेट ने रिक्वेस्ट कर दिया यूपीएससी को कि भाई हमारे एसपीएससी के फंक्शंस आप परफॉर्म कर दो, सारे आप परफॉर्म कर दो, वो एक अलग बात है। राइट, वहां पे तो सेंट्रल गवर्नमेंट के पास ऑप्शन है कि मना कर दे, प्रेसिडेंट के पास ऑप्शन है मना करते, यूपीएससी भी यूजुअली मना कर देती है, जैसे मैंने आपको एग्जांपल्स भी दिए थे। राइट, बट यहां पे एक स्पेशलाइज सिचुएशन है वेयर टू और मोर स्टेट्स आर रिक्वेस्टिंग द यूपीएससी कि भाई हमें आपकी हेल्प चाहिए टू फ्रेम स्कीम्स ऑफ जॉइंट रिक्रूटमेंट फॉर रिक्रूटमेंट टू सच पोस्ट वेयर कैंडिडेट्स पोजेसिंग सम वेरी स्पेशलाइज्ड एंड एक्सपर्ट ओरिएंटेड क्वालिफिकेशंस आर रिक्वायर्ड, जो हम शायद नहीं कर पाएंगे, तो उसमें फिर इन सच अ सिनेरियो इट इज द ड्यूटी, इट्स अ मैंडेटरी फंक्शन ऑफ द यूपीएससी टू कम टू द रेस्क्यू ऑफ द कंसर्न स्टेट्स और स्टेट्स की हेल्प करना उसकी ड्यूटी बनती है। राइट, ये तो हो गए जी आपके मैंडेटरी फंक्शंस। ठीक है, अच्छा, अब जो एडवाइजरी रोल है, देखो एडवाइस देना तो मैंडेटरी है ही, गवर्नमेंट हैज टू कंसल्ट द पब्लिक सर्विस कमीशन, बट ये उस तरह से मैंडेटरी फंक्शन नहीं है इन द वे दैट दीज टू वर मैंडेटरी फंक्शंस। करेक्ट, अच्छा, नाउ व्हाट डज दिस आर्टिकल फर्दर से, आर्टिकल 320, कि द पब्लिक सर्विस कमीशन शैल बी कंसल्टेड। ठीक है, तो जब आप बात करोगे ना कि जो एडवाइजरी फंक्शंस हैं, एडवाइजरी रोल है आपकी पब्लिक सर्विस कमीशन का, तो वो क्या है, तो वो इसी आर्टिकल के जो सब प्रोविजंस हैं, जो नीचे के आपके क्लॉजेस हैं, उसके अंदर मेंशनड है दैट द पब्लिक सर्विस कमीशन शैल बी कंसल्टेड ऑन व्हाट मैटर्स, फॉर एग्जांपल ए, ऑन ऑल मेथड्स ऑफ रिक्रूटमेंट,
जैसे जो मेथड्स होते हैं रिक्रूटमेंट के, आपका जो सिविल सर्विस का एग्जामिनेशन है फॉर एग्जांपल, उसका लेआउट है, उसका प्री है, मेंस है, इंटरव्यू है, पहले प्री के अंदर ऑप्शनल सब्जेक्ट होता था, उसके बाद सी सेट आ गया, राइट? तो बिफोर दीज मेथड्स ऑफ रिक्रूटमेंट आर चेंज्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, दे विल हैव टू कंसल्ट द पब्लिक सर्विस कमीशन. इनफैक्ट जो भी मेजर चेंजेस आपकी जो सिविल सर्विस की रिक्रूटमेंट प्रोसेस में आए हैं एट द सेंट्रल लेवल, दे हैव लार्जली बीन मेड बाय द गवर्नमेंट ऑन द एडवाइस ऑफ सेवरल कमेटीज विच वर सेट अप बाय द यूपीएससी इटसेल्फ, राइट? सो द गवर्नमेंट विल हैव टू कंसल्ट the public service commissions to with respect to all matters concerning methods of recruitment to public services. Okay, secondly, the UPSC will of the public service commissions will the government will also consult the public service commissions in matters dealing with posting, transfer and promotion ऑफ सिविल सर्वेंट्स. अभी ये जो आप थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाओगे यहाँ पे कि मैं पोस्टिंग ट्रांसफर प्रमोशन में कहाँ से यूपीएससी का रोल आ गया, रोल होता है जी. एंड प्रमोशन नॉट ओनली फ्रॉम वन रैंक टू द नेक्स्ट, प्रमोशन फ्रॉम वन सर्विस टू द अदर सर्विस. अब आप कहोगे सर्विस सर्विस में प्रमोशन होती है क्या? बिल्कुल, आपकी जो स्टेट सिविल सर्विसेज होती हैं तो उनके कुछ मेंबर्स को एलिवेट किया जाता है इन टू द IAS, ऑल इंडिया सर्विसेज के अंदर. आपको पता होगा कि जो हर स्टेट की जो कैडर होती है, हर स्टेट की अपनी कैडर स्ट्रेंथ होती है, तीन ऑल इंडिया सर्विसेज हैं हमारे पास, तो ऑल इंडिया सर्विसेज की जो कैडर स्ट्रेंथ होती है उसके अंदर 1/3 जो IAS ऑफिसर्स होते हैं, 1/3 ऑल इंडिया सर्विसेज के ऑफिसर्स होते हैं, दे आर अपॉइंटेड नॉट थ्रू योर एग्जामिनेशन बट थ्रू एलिवेशन फ्रॉम द स्टेट सिविल सर्विसेज. अब ये तो यू नो स्टेट सिविल सर्विस से IAS में जाना तो प्रमोशन ही होगी ना, तो यू आर मूविंग फ्रॉम वन जूनियर सर्विस लोअर सर्विस टू अ हायर सर्विस, राइट? तो इसको किसी भी स्टेट सिविल सर्विस का जो कैंडिडेट है, जो मेंबर है स्टेट सिविल सर्विस का, स्टेट गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, बिफोर ही कैन बी एलिवेटेड टू द IAS, यूपीएससी हैज टू बी कंसल्टेड. इनफैक्ट ये जो एलिवेशन वाली प्रोसेस है ना स्टेट सिविल सर्विस से ऑल इंडिया सर्विसेज, इसके लिए हर स्टेट टू स्टेट बेसिस पे आपकी कमेटीज बनाई जाती हैं और नॉर्मली उनके अंदर यूपीएससी के मेंबर्स होते हैं, राइट? सो पोस्टिंग्स पे, ट्रांसफर्स पे, प्रमोशन एस्पेक्ट्स पे द यूपीएससी हैज टू बी कंसल्ट, द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन हैज टू बी कंसल्टेड. नेक्स्ट ऑन डिसिप्लिनरी मैटर्स. सो डिसिप्लिनरी मैटर्स क्या हो गया, व्हाट इज द डिसिप्लिनरी वायलेशन? अभी आप फैमिलियर विद समथिंग कॉल्ड सिविल सर्विस कंडक्ट रूल्स, ऑल इंडिया सर्विस कंडक्ट रूल्स हैं, रेलवे सर्विसेज कंडक्ट रूल्स हैं, ये सिविल सर्विस का कंडक्ट के बेसिस पे, कंडक्ट कैसा होना चाहिए उसके रूल्स हैं, राइट? अगर इन रूल्स को आप वायलेट करोगे दैट इज कंसिडर्ड टू बी अ ब्रीच ऑफ डिसिप्लिन, और इस ब्रीच ऑफ डिसिप्लिन के लिए अगर आपको आपके अगेंस्ट कुछ एक्शन लेना है तो दैट एक्शन इज कॉल्ड डिसिप्लिनरी एक्शन. बिफोर अ मेजर डिसिप्लिनरी एक्शन इज टेकन अगेंस्ट सिविल सर्वेंट, तो देन द बिफोर द गवर्नमेंट एक्चुअली डज सो, द एडवाइस ऑफ द गवर्नमेंट हैज टू कंसल्ट द पब्लिक सर्विस कमीशन, द रिस्पेक्टिव पब्लिक सर्विस कमीशन, जिस भी लेवल पे ये बात हो रही है, एंड ओनली आफ्टर दैट द गवर्नमेंट कैन गो अहेड. हाँ, द एडवाइस गिवन बाय द पब्लिक सर्विस कमीशन इज नॉट बाइंडिंग ऑन द गवर्नमेंट. ठीक है, सो ऑन मैटर्स रिलेटिंग टू डिसिप्लिनरी एक्शन अगेन द पब्लिक सर्विस कमीशन आर टू बी कंसल्टेड. देन डी, एक बड़ा इंटरेस्टिंग सिनेरियो है जिसके अंदर पब्लिक सर्विस कमीशन को कंसल्ट करना होता है स्टेट गवर्नमेंट को, जस्ट पे अटेंशन. सी, ये इसी में मेंशन है आपके आर्टिकल, ये आर्टिकल 320 के अंदर, करेक्ट? सो नाउ सी ओवर हियर, लेट अस से समबडी इज वर्किंग एज अ सीनियर ऑफिसर इन द गवर्नमेंट, ही टेक्स अ डिसीजन, he takes some decision and passes an order. A decision he has taken which he is duty bound to take, a decision which is within his jurisdiction. Unhone theek kaam kiya, acha decision liya hai, aur he has implemented that decision also, right? Ab koi case file kar deta hai, koi allegation lagani shuru kar deta hai usi civil servant ke against ki bhai is aadmi ne galat decision liya hai, koi paise waise leke diya hai, ya koi corruption hui, unethical conduct hua hai, to aisi allegations aati hain. Let us say some prosecution starts against this person under the Prevention of Corruption Act, right? This person believes he has done on, he has taken the decision very honestly, कोई गलत नहीं है इसके अंदर, कुछ गलती नहीं है इस decision के अंदर. Eventually what happens is he is acquitted by the court, क्योंकि evidence ही नहीं था उसके अंदर, किसी ने कुछ vendetta basis के ऊपर या कुछ पुरानी रंजिशें निकालने के चक्कर में कोई case वेस कर दिया होगा वो civil servant पे, right? तो any which way, तो this person who took a decision, that is he took an action in his official capacity. And that action in his official capacity was subjected to litigation in the court. Prosecution hui unki, let us say under the Prevention of Corruption Act, in which after the court process was over, he was exonerated, he was acquitted. Abhi jab acquit ho gaya hai, अब ड्यूरिंग द एंटायर प्रोसेस ऑफ प्रोसिक्यूशन जो जो कंसर्न सिविल सर्वेंट है इसने अपने आप को डिफेंड तो किया होगा. अब डिफेंड करने के लिए उसने लॉयर की हेल्प ली होगी, और लॉयर की हेल्प का मतलब है कि इफ यू नीड अ गुड लॉयर, सीनियर एडवोकेट वगैरह को अगर अपने हायर करना है तो दैट कॉस्ट अ लॉट ऑफ मनी, राइट? नाउ ही इज डिफेंडिंग हिमसेल्फ विद रिस्पेक्ट टू व्हाट? डिफेंडिंग हिमसेल्फ विद रिस्पेक्ट टू एन एक्शन
ही टुक वाइल ही वॉज डिस्चार्जिंग हिज पब्लिक रिस्पॉन्सिबिलिटीज, गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज, और उस एक्शन को लेके, सरकारी एक्शन नहीं ले रहा था ना वो आदमी, तो सरकारी एक्शन को लेके उसके ऊपर एक लिटिगेशन हो गई, प्रोसिक्यूशन हो गई उसकी कोर्ट में, वहां से उसमें उसने पैसा खर्च किया अपना, और फिर फाइनली ही वॉज एक्विटेड एंड ही वॉज एक्सोनरेटेड, राइट? तो फिर इट इज, यू नो, इट इज सच अ पर्सन इज वेल विद इन हिज राइट्स टू, यू नो, आस्क फ्रॉम द गवर्नमेंट कि भी आपे का काम करते हुए मैंने एक्शन लिया था, उसको लेके प्रोसिक्यूशन मेरे पे गलत प्रोसिक्यूशन होगी, मलिशियस प्रोसिक्यूशन हो, मैलाफाइडी प्रोसिक्यूशन मेरे अगेंस्ट हुई, उसमें I have been able to clear my name completely, but at least now the government should reimburse the costs that I have incurred in defending myself. Vakil ko hire kiya, aur 50 kharche hote hain when you are involved in litigation, right? To kam se kam wo cost to government se recover honi chahiye, government ko deni chahiye, right? To jab aise hi kuch situation aayegi, cost deni hai ki nahi deni hai, kitni deni hai, to before the government makes up its mind or decision that what has to be done in this regard, again the Public Service Commission has to be consulted. Aur fir ek last aspect hai jis pe Public Service Commission ko consult karna hota hai. Let us say there is a public servant who while performing public duty gets injured, he sustains some injuries in harness. In harness ka matlab hota hai ki while he is performing his public duty koi injury ho jati hai usko, to phir he can naturally claim some disability pension, some compensation also he can claim from the government ki bhai sarkar ka kaam karte hue mujhe injury hui hai, badi debilitating injury hui hai, ya kuch aur major bodily harm hua hai mere pe, to aur sarkar ka kaam karte hue hua hai, that is while in harness uske upar injury hui hai, to he has the right to claim to the government ki thodi compensation do, thodi pension, थोड़ी मेरे को डिसेबिलिटी पेंशन दो, राइट? तो वेदर दिस अमाउंट हैज टू बी गिवन, दिस पेंशन कॉम्पनसेशन हैज टू बी गिवन, इफ एट ऑल इट हैज टू बी गिवन, व्हाट शुड बी द अमाउंट ऑफ इट बिफोर द गवर्नमेंट डिसाइड्स दैट, द पब्लिक सर्विस कमीशन हैज टू बी कंसल्टेड. ठीक है जी, तो ये बेसिकली आपके एडवाइजरी फंक्शंस हैं विद रिस्पेक्ट टू पब्लिक सर्विस कमीशन, करेक्ट? अब अच्छा एक बात याद रखना, एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है यहाँ पे, यू नो दिस थिंग कि ये सारे फंक्शंस तो मैंने आपको बता दिए कि दी UPSC हैज़ टू, पब्लिक सर्विस कमीशन हैव टू कंडक्ट एग्जामिनेशन फॉर वेरियस सर्विसेज, प्लस वो एक मैंडेटरी फंक्शन है आपका UPSC का, दो स्टेट्स को हेल्प करना वो स्पेशलाइज रिक्रूटमेंट स्कीम्स के लिए, प्लस ये आपका एडवाइजरी रोल है. अब सिविल सर्विस तो बहुत बड़ी है, बहुत ही ह्यूज बहमौत है, लाखों लोग काम करते हैं सिविल सर्विस के अंदर, तो आर्बिट्रू सजेस्ट कि अगर कल किसी क्लरिकल लेवल के ऑफिसर का, देर आर हंड्रेड एंड थाउजेंड ऑफ क्लर्क्स वर्किंग इन द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, और किसी क्लर्क के अगेंस्ट, अगर क्लरिकल लेवल ऑफिसर के अगेंस्ट डिसिप्लिनरी एक्शन लेना है, तो उसके लिए भी आप UPSC के पास जाओगे. अगर किसी पीओन के अगेंस्ट कुछ इशू कुछ एक्शन लेना है, तो फिर आप UPSC के पास जाओगे या स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन के पास जाओगे. आवर पॉइंट इज दिस ना, कि भाई यहाँ पे ये तो लिखा नहीं है कि UPSC जो भी ये फंक्शंस परफॉर्म करेगी, चलो एक शुरू वाला फंक्शन ही पकड़ लो आप, UPSC की रिस्पॉन्सिबिलिटी है टू कंडक्ट एग्जामिनेशन फॉर रिक्रूटमेंट टू सिविल सर्विसेज. वॉट लेवल ऑफ सिविल सर्विसेज? अब आप कहोगे सर वो जो सीनियर सर्विसेज हैं गवर्नमेंट की, ग्रुप ए एंड ग्रुप बी, लार्जली ग्रुप ए, सम ग्रुप बी पोजीशन जो आपके कॉमन सिविल सर्विस एग्जामिनेशन के थ्रू रिक्रूट होती हैं, वो तो बात आप ठीक कह रहे हो, गलत नहीं कह रहे, योर परसेप्शन इज करेक्ट दैट UPSC इज बेसिकली डीलिंग विद, इज द UPSC डीलिंग विद रिक्रूटमेंट ऑफ क्लरिकल लेवल ऑफिसर्स और द रिक्रूटमेंट ऑफ पियॉन्स, और इवन फॉर दैट मैटर इवन द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, आर दे डीलिंग विद दैट? दे आर नॉट डीलिंग विद दैट, राइट? लेकिन आर्टिकल 320 क्या कहता है कि दैट दे विल बी रिस्पॉन्सिबल फॉर कंडक्टिंग एग्जामिनेशन फॉर ऑल फॉर योर वेरियस काइंड ऑफ पोस्ट एंड सिविल सर्विस पोजिशन अंडर बोथ द सेंटर एंड स्टेट गवर्नमेंट. तो दोनों का ही ये बहुत क्लियरली लिखा हुआ है, बट यू नो इट वेरी वेल एज वेल एज आई डू कि UPSC एंड SPSC, और टेक द केस ऑफ UPSC की जब आपकी सिविल सर्विस की रिक्रूटमेंट का एग्जामिनेशन निकलता है, तो उसमें कौन सी लेवल की पोस्ट होती है? ग्रुप ए और ग्रुप बी, क्लास वन क्लास टू पोस्ट होती है, थ्री और फोर तो उसमें होती नहीं है. लेकिन यहां पर तो ऐसा कुछ लिखा नहीं है. आर्टिकल 320 डज नॉट मेक एनी सच सेपरेशन. आर्टिकल 320 बिल्कुल ये नहीं कहता कि भाई UPSC विल बी कन्फाइनिंग इटसेल्फ ओनली टू दीज लेवल्स ऑफ सर्विसेज विद रिस्पेक्ट टू व्हाटएवर फंक्शन इट इज परफॉर्मिंग, एंड स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन विल कन्फाइन इटसेल्फ टू ओनली दिस लेवल ऑफ सिविल सर्वेंट्स विद रिस्पेक्ट टू व्हाटएवर फंक्शंस यू आर दे आर परफॉर्मिंग, राइट? अब यू नो दैट UPSC बेसिकली डील्स विद ये जो सारे फंक्शन है, चाहे मैंडेटरी है चाहे आपके एडवाइजरी है, इट परफॉर्म्स विद रिस्पेक्ट टू ओनली ग्रुप ए एंड ग्रुप बी गेजेटेड पोस्ट. ठीक है, अब गेजेटेड नॉन गेजेटेड क्या होता है वो अभी बियॉन्ड द स्कोप ऑफ डिस्कशन और लंबा डिस्कशन हो जाएगा, तो उसको मैं छोड़ रहा हूं अभी यहाँ पे. तो बेसिकली स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन भी और UPSC भी ये जो सारे फंक्शन है, चाहे वो एडवाइजरी रोल है चाहे वो मैंडेटरी फंक्शन है, दे परफॉर्म विद रिस्पेक्ट टू ग्रुप बी ओवर हियर एंड ग्रुप बी गेजेटेड पोस्ट ओनली. ठीक है, सो ग्रुप ए एंड ग्रुप बी, दैट इज द सीनियर मैनेजमेंट लेवल्स ऑफ योर गवर्नमेंट, उसी के लिए ये काम करते हैं. लेकिन फिर ऐसा हुआ कि हाउ इज दिस सिचुएशन कम अबाउट, इन द सेंस दैट जो आपका आर्टिकल 320 है वो तो ऐसा कुछ कहता ही नहीं है, लेकिन आर्टिकल 320 एक बात कहता है, व्हाट इज इट से दैट
द गवर्नमेंट विच मीन्स द गवर्नर द प्रेजिडेंट एट द सेंट्रल लेवल गवर्नर एट द स्टेट लेवल विच एक्चुअली मीन्स द गवर्नमेंट ओनली सो वेर एवर आई एम यूजिंग द वर्ड गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट इट प्रैक्टिकली मीन्स द सेम थिंग राइट प्रेजिडेंट और गवर्नर मीन्स सेंट्रल एंड स्टेट गवर्नमेंट राइट सो गवर्नमेंट कैन मेक रेगुलेशंस फॉर एक्सक्लूडिंग पोस्ट्स पोजिशंस सर्विसेज फ्रॉम द परव्यू ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन तो गवर्नमेंट मतलब द सेंट्रल गवर्नमेंट कैन एक्सक्लूड पोजिशन पोस्ट सर्विसेज फ्रॉम द परव्यू ऑफ यूपीएससी द स्टेट गवर्नमेंट कैन डू सो विद रिस्पेक्ट टू द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन समझ आ गई बात है सो दिस इज दैट पर्टिकुलर प्रोविजन इन द इन आर्टिकल 320 विच अलाउज द गवर्नमेंट ऑफ द डे टू फाइनली डिसाइड कि ठीक है भाई यूपीएससी और एसपीएससी ने ये जो सारे फंक्शन हमने डिस्कस किए हैं तो करने हैं लेकिन ये किस एक्सटेंड तक करने हैं अगर यूपीएससी इज टू डू इट फॉर द लैक्स एंड लैक्स ऑफ सिविल सर्वेंट्स वर्किंग इन द कंट्री राइट अप टू ग्रुप डी ग्रुप सी लेवल तो पागल हो जाएंगे यार दे विल हैव अ नर्वस ब्रेकडाउन नहीं कर पाएंगे इतना बड़ा फंक्शन इतना दे विल नॉट बी एबल टू डिस्चार्ज सच अ ह्यूज रिस्पॉन्सिबिलिटी यू यू कैन सी दैट राइट तो द आर्टिकल 320 इटसेल्फ सेज कि भाई द गवर्नमेंट ऑफ द डे विद रिस्पेक्ट टू यूपीएससी एंड स्टेट गवर्नमेंट विद रिस्पेक्ट टू द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन कैन एक्सक्लूड फ्रॉम देयर परव्यू वेरियस पोस्ट पोजिशन सर्विसेज एटसेट्रा अब कल कहोगे यार ये तो बड़ी डेंजरस प्रोविजन है दे कैन एक्सक्लूड तो कल ये भी हो सकता ये थ्योरेटिकली बोल रहा हूँ मैं ठीक है वॉट इज पॉसिबल अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन होगा नहीं बट आजकल बहुत कुछ हो रहा है जो पहले कभी नहीं हुआ था कांट साइड एनी विच वे ऑन द लाइटर साइड तो कल ये थ्योरेटिकली पॉसिबल है कि कल सेंट्रल गवर्नमेंट कह दे कि आज के बाद जो आईएएस की रिक्रूटमेंट है वो यूपीएससी के थ्रू नहीं होगी वो मिनिस्ट्री ऑफ पर्सनल खुद करेगा There is nothing in the constitution to stop them from doing so because ये जो provision है आपकी 320 में जो कहती है कि the government can exclude certain positions, post, services from the purview of the public service commissions तो उसी article, इसी provision को use करके तो उन्होंने confine किया है role of UPSC and SPSC to group AB, right? But अगर ऐसी confinement हुई है तो कल confinement ये भी हो सकती है कि IAS को निकाल दो कल यहाँ से Indian Foreign Service को निकाल दो यहाँ से Indian Police Service को निकाल दो All Higher Service को निकालना शुरू कर दो एक एक करके राइट तो दिस इज पॉसिबल आई एम नॉट सेइंग इट इज गोइंग टू हैपन ऑन पेपर इन थ्योरी इट इज पॉसिबल हाँ एक सिर्फ सेफ गार्ड है इसका कि भी जो भी रेगुलेशंस सेंटर या स्टेट बनाता है फॉर एक्सक्लूडिंग वेरियस पोस्ट पोजिशन एंड सर्विसेज फ्रॉम द परव्यू ऑफ रिस्पेक्टिव पब्लिक सर्विस कमीशन दीज रेगुलेशंस हैव टू बी लेड बिफोर रिस्पेक्टिव लेजिस्लेचर्स एंड दे आर सब्जेक्ट टू मॉडिफिकेशन अमेंडमेंट और रिपील बाय द लेजिस्लेचर तो ये सारी रेगुलेशन जो है ये दोनों हाउसेज के पास जाएंगी पार्लियामेंट के स्टेट लेवल पे जो असेंबली है अगर किसी स्टेट में दो हाउसेज हैं काउंसिल भी तो दोनों के पास जाएंगी और हाउसेज के पास ये राइट रहेगी द टू लेजिस्लेटिव चेंबर्स विल हैव द राइट दे रिजर्व द राइट टू रिपील दीज रेगुलेशन चेंज दीज रेगुलेशन मॉडिफाई दीज रेगुलेशन मेक एक्सेप्शन टू दीज रेगुलेशन एटसेट्रा एटसेट्रा ठीक है अच्छा अब एक छोटी सी बात मैं बता देता हूँ आपको यहाँ पे मैंडेटरी फंक्शंस को छोड़ दो एडवाइजरी रोल है बेसिकली तो रोल आपका यूपीएससी का एडवाइजरी है अब आप कहोगे पब्लिक सर्विस कमीशन का रोल एडवाइजरी है तो आप कहोगे सर ये एडवाइजरी पे मैं आप क्यों इतना इंसिस्ट कर रहे हो मैं इसलिए कर रहा हूँ बेटा जैसे हर साल आपका आपका सिविल सर्विस का एग्जाम होता है इजन दैट राइट देन आफ्टर अ लॉन्ग ड्रॉन आउट प्रोसेस ऑफ प्री मेन्स इंटरव्यू अ मेरिट लिस्ट इज प्रिपेयर्ड आपका नाम उस मेरिट लिस्ट में आ गया ठीक है यूपीएससी का जो एग्जाम का रिजल्ट आया आपने नाम देखा आपने मिठाइयाँ बांटनी शुरू कर दी करते हैं सब राइट अब द पॉइंट इज दिस ना द वेरी फैक्ट दैट यू फाइंड योर नेम मेंशन इन दैट मेरिट लिस्ट डज इट गिव यू एनी लीगल राइट टू बी अपॉइंटेड टू सिविल सर्विसेज ये तो एक मेरिट लिस्ट आई है एग्जाम की मेरिट लिस्ट आई है आप अभी अपॉइंट नहीं हुए हो राइट मेरिट लिस्ट में आपका नाम आ गया है अभी तो सर्विस भी एलोकेट नहीं हुई है राइट तो मेरिट लिस्ट में अगर आपका नाम आ गया है डज इट गिव यू एनी राइट ऑफ अपॉइंटमेंट दिस मेरिट लिस्ट गोज टू द गवर्नमेंट ओके उसके बाद फिर जो डिफरेंट डिपार्टमेंट्स की पोस्ट है वहां से आपकी लेटर्स इशू होती हैं आपकी अपॉइंटमेंट की ठीक है अब देखो This list goes to the government. Can the government just tear off this list and throw it in a dustbin? And all your 2 or 3 years of hard work and effort and reading the Hindu on a daily basis and living in Rajinder Nagar all comes a cropper. Sab khatam ho gaya. Comes to a not completely. Can the government do so? Theoretically, it can. Right. Because that list is also in the nature of advice only. सरकार करेगी नहीं डोंट डोंट गेट स्केयर डोंट गेट फियरफुल नाउ आई डोंट वांट टू क्रिएट एनी पैनिक ओवर हियर ऐसा होगा नहीं राइट बट दैट लिस्ट व्हिच कम्स फ्रॉम द यूपीएससी और फ्रॉम द स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन टू द रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट्स इज आल्सो इन द नेचर ऑफ एडवाइस राइट कैंडिडेट्स की रिक्रूटमेंट के लिए एग्जाम कंडक्ट करना तो मैंडेटरी फंक्शन है यूपीएससी का लेकिन जब वो लिस्ट जाती है कि दिस इज व्हाट द यूपीएससी इज सेइंग दैट वी आर एडवाइजिंग द गवर्नमेंट कि वी हैव फाउंड दीस पीपल एलिजिबल
Now, whether these people will be appointed by the government or not, this is still at the discretion of the government. The government can simply tear off that merit list, throw it in a dustbin, and you have no legal recourse open to you. You got my point? Theoretically speaking, right? It might not happen. That is there. अभी तक तो नहीं हुआ ऐसा कि लिस्ट की लिस्ट उठा के बाहर फेंक दी उन्होंने, right? But theoretically it is possible because even that merit list is in the nature of advice. ठीक है जी? अच्छा, अब ये बात समझ में आ गई आपको. प्रिंसिपल रोल तो आपका एडवाइजरी है पब्लिक सर्विस कमीशन का, करेक्ट. अच्छा, अब एक छोटी सी चीज है. देखो, हमारी सिविल सर्विस रिक्रूटमेंट के अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑपरेट करती है और उसके ऊपर बहुत कॉन्ट्रोवर्सी रहती है हमेशा. दैट इज रिजर्वेशंस एंड कोटास, राइट? और रिजर्वेशंस मिलती हैं आपको सिविल सर्विसेज के अंदर अंडर आर्टिकल 16 क्लॉज 4, और इसके कॉन्टेक्स्ट में एक आर्टिकल 335 भी आ जाता है. आर्टिकल 16 क्लॉज 4 तो कहता है ना कि गवर्नमेंट कैन रिजर्व पोजीशंस फॉर बैकवर्ड क्लासेस इन पब्लिक सर्विस एम्प्लॉयमेंट. 16 क्लॉज 4 इज द बेसिक, यू कैन से द फॉन्ट ऑफ रिजर्वेशन पॉलिसी इन गवर्नमेंट, राइट? तो अगर मेरे लेक्चर्स आपने देखे हो रिजर्वेशन पॉलिसी के ऊपर, तो 16 क्लॉज 4 के ऊपर बहुत देर रुकता हूँ, वहाँ पे बहुत इलेबोरेट डिटेल डिस्कशन होता है. अच्छा, 16 क्लॉज 4 तो कहता है ना कि गवर्नमेंट कैन रिजर्व पोजीशंस फॉर इन पब्लिक जॉब्स फॉर वेरियस कैटेगरीज ऑफ बैकवर्ड क्लासेस एटसेट्रा, राइट? 335 क्या कहता है? 335 कहता है कि व्हेन यू आर ऑनरिंग द क्लेम्स ऑफ बैकवर्ड क्लासेस, सबके क्लेम है, एवरीबॉडी वांट्स टू बी इन द सिविल सर्विस, एंड व्हेन यू आर प्रोवाइडिंग देम कोटास रिजर्वेशन बेनिफिट्स, यू विल नॉट डू सो इन अ मैनर दैट वुड डिस्प्रोपोर्शनेटली कॉम्प्रोमाइज द एफिशिएंसी इन गवर्नमेंट. मतलब ये हुआ, आर्टिकल 335 ये कहता है कि जब आप कोटास देते हो, रिजर्वेशन बेनिफिट्स देते हो, तो आपने नोटिस किया होगा ना थोड़ा कि भी जो जो आपकी मेरिट लिस्ट होती है उसके जो कट ऑफ मार्क्स होते हैं ऑफ सिलेक्शन, वो डिफरेंट क्लासेस के जनरल कैटेगरी के डिफरेंट होते हैं, फिर जो रिजर्व कैटेगरी थोड़े से कम हो जाते हैं. हालांकि बहुत मेजर डिफरेंस नहीं रहता है, थोड़े से कम हो जाते हैं वहाँ पे, राइट? तो व्हाट 335 सेज इज कि जब आपने जो बैकवर्ड क्लासेस के क्लेम्स को अकोमोडेट करना है पब्लिक सर्विसेज के अंदर, उनको उनकी मेरिट थोड़ी सी लो पे भी उनको सेलेक्ट कर लेना है फॉर हायर सर्विसेज, राइट? तो यू विल नॉट डू सो इन अ मैनर दैट विल डिस्प्रोपोर्शनेटली कॉम्प्रोमाइज द एफिशिएंसी ऑफ गवर्नमेंट. अगर फॉर एग्जांपल जनरल कैटेगरी का कैंडिडेट 100 मार्क्स पे सेलेक्ट हो रहा है और एक बैकवर्ड क्लास का कैंडिडेट, हालांकि यू नो आई एम अ पर्सन, इफ यू सीन माय योर कोटा एंड रिजर्वेशन लेक्चर्स, तो यू विल सी आई एम एन आउट एंड आउट सपोर्टर ऑफ दिस. हाँ, उसकी जो कोटा के और रिजर्वेशन पॉलिसीज की इंप्लीमेंटेशन में बहुत सारे इशूज और प्रॉब्लम्स हैं, और एक पोलिटिसाइजेशन जो हो गई है इस इशू की, उसमें काफी इशू है. बट ऑन द होल देयर इज नथिंग रॉन्ग विद द कोटा पॉलिसी, नथिंग रॉन्ग विद द पॉलिसी ऑफ अफर्मेटिव एक्शन, जो ये कहा, जो एक अप्रोप्रिएट टर्म होती है टू यूज फॉर दीज काइंड ऑफ पॉलिसीज, राइट? तो समबडी इज गेटिंग थ्रू इन जनरल कैटेगरी विद 100 मार्क्स, एंड समबडी हु हैज 2 मार्क्स जस्ट बिकॉज नोबडी एल्स वाज देयर, तो ही आल्सो गेट्स सिलेक्टेड बिकॉज ही वाज टेकिंग अवेलिंग द बेनिफिट ऑफ द कोटा प्रोविजन. यू गॉट माय पॉइंट? तो यहां पे तो डिफरेंस इतना लार्ज हो गया. हालांकि ये कैलकुलेट करना बड़ा मुश्किल है भैया कि भी कितने लेवल पे जाके डिफरेंस बहुत लार्ज हो जाता है, कि इफ दैट पर्सन विद लोअर मार्क्स गेट्स ऑल्सो सिलेक्टेड, तो इट विल डिस्प्रोपोर्शनेटली कॉम्प्रोमाइज एफिशिएंसी. ठीक है, चलो उस बात को छोड़ दो. माय पॉइंट इज दिस कि देयर आर 2 स्पेसिफिक आर्टिकल्स व्हिच डील विद हाउ द गवर्नमेंट्स रिजर्वेशन पॉलिसी इज टू बी इंप्लीमेंटेड. 16 क्लॉज 4 है, और एक 335 क्या कहता है, व्हेन यू आर इंप्लीमेंटिंग द क्लेम्स ऑफ वेरियस बैकवर्ड क्लासेस फॉर अकोमोडेटिंग देम इन बाय गिविंग देम कोटा एटसेट्रा बाय अकोमोडेटिंग देम इन पब्लिक सर्विसेज वेरियस पोस्ट, यू विल नॉट डू सो इन अ मैनर दैट डिस्प्रोपोर्शनेटली कॉम्प्रोमाइजेस द एफिशिएंसी ऑफ गवर्नमेंट. नाउ माय पॉइंट इज दिस इज सच एन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ सिविल सर्विस रिक्रूटमेंट, द कोटा पॉलिसी, राइट? हाउ इट शुड बी इंप्लीमेंटेड, हाउ इट शुड बी मैनेज, इट्स आफ्टर ऑल इट हैज अ ग्रेट इंपैक्ट ऑन द क्वालिटी ऑफ सिविल सर्विस एज सच. तो शुडंट द पब्लिक सर्विस कमीशन ऑल्सो बी कंसल्टेड ऑन दिस मैटर? ये तो मैंने मेंशन नहीं किया कि हाउ द रिजर्वेशन पॉलिसी ऑफ गवर्नमेंट वुड बी कैरिड आउट वेदर एट द सेंटर और द स्टेट लेवल. इस पे पब्लिक सर्विस कमीशन को कंसल्ट नहीं किया जाना चाहिए. इनफैक्ट आर्टिकल 320 के अंदर एक बहुत स्पेसिफिक प्रोविजन दी गई है कि द यू पब्लिक सर्विस कमीशन शैल नॉट बी कंसल्टेड विद रिस्पेक्ट टू हाउ द गवर्नमेंट इंप्लीमेंट्स 16 क्लॉज 4 और हाउ इट टेक्स केयर ऑफ और इंप्लीमेंट्स आर्टिकल 335, राइट? तो ये तो हो गई जी आपकी फंक्शनल प्रोफाइल, समझ आ गई ना आपको? मैंने बताया ना कि ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है हमारी सिविल सर्विस रिक्रूटमेंट का, पब्लिक सर्विस रिक्रूटमेंट का, जिसके ऊपर कॉन्स्टिट्यूशनली एक बार है 320 के अंदर, पब्लिक सर्विस कमीशंस विल नॉट बी कंसल्टेड विद रिस्पेक्ट टू दीज टू आर्टिकल्स. ठीक है जी. अच्छा, आप कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस को हम जल्दी खत्म करते हैं. अच्छा, जो फंक्शंस हैं पब्लिक सर्विस कमीशंस के कॉन्स्टिट्यूशनली प्रिस्क्राइब्ड हैं, आपने उनको देख लिया. कैन इज देर अ मैकेनिज्म और अ प्रोसीजर और प्रोसेस थ्रू विच सम एडिशनल फंक्शंस कैन बी गिवन टू पब्लिक सर्विस कमीशंस, कुछ और एडेड रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जा सकती हैं? तो देर इज अ प्रोसीजर. सो पार्लियामेंट बाय लॉ कैन प्रोवाइड फॉर सम एडिशनल फंक्शंस फॉर यूपीएससी, एंड द स्टेट लेजिस्लेचर बाय लॉ कैन प्रोवाइड इट फॉर एसपीएससी. सो इफ देर इज अ
you know, if this is a question which is welling up in your mind, is this a is there a mechanism through which the functions of or the responsibilities of your public service commissions can be enhanced, enlarged or added to? There is a provision, but ye constitution ke andar to jitni jo functions hain wo to humne baat kar liya. Over and above that, koi aur additional functions dene hai, to parliament by law can confer additional functions on the UPSC. State legislature by law can confer additional functions on the SPSC. ठीक है जी, तो ये तो हो गया एडिशनल फंक्शंस कैसे जाएंगे. दूसरा जो आपकी एक और पॉइंट कॉन्स्टिट्यूशनल पॉइंट, जो आपकी सैलरीज हैं, कंडीशंस ऑफ सर्विस हैं, जो भी कमिट की गई हैं आपके पब्लिक सर्विस कमीशन के मेंबर्स और चेयरपर्सन को, तो दे कैन नॉट बी ऑल्टर टू देयर डिसएडवांटेज. तो बात ठीक है, वो बात हमने पहले कर ली है. अनदर थिंग इज यू आर प्रॉब्ली फेमिलियर विद द कॉन्सेप्ट ऑफ चार्ज्ड एक्सपेंडिचर. ठीक है, अब चार्ज एक्सपेंडिचर क्या होता है? एक्सपेंडिचर अगर नहीं पता, वैसे तो पता होना चाहिए यार, आप सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हो, कम ऑन, डोंट मेक मी एक्सप्लेन दिस, बट ब्रीफली बता देता हूँ जिसको नहीं पता, बाकी यार गूगल कर लेना, बड़े आराम से पता लग जाएगा, बड़ी एलिमेंट्री डेफिनेशन है. राइट, चार्ज एक्सपेंडिचर वो होता है दैट पार्ट ऑफ द बजटेड एक्सपेंडिचर विच इज नॉट सब्जेक्ट टू द वोट ऑफ लेजिस्लेचर. मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट का जो बजट आता है, जो एनुअल बजट आता है, वो तो उस पर तो वोटिंग होती है, जब तक पार्लियामेंट उसको, लोकसभा उसको पास नहीं करती तब तक सरकार एक पैसा भी नहीं खर्च कर सकती. लेकिन एक स्पेसिफिक पार्ट छोटा ही होता है, वो ज़्यादा बड़ा चंक नहीं होता बजटरी एक्सपेंडिचर का, दैट इज नॉट सब्जेक्ट टू द वोट ऑफ पार्लियामेंट. राइट, एनी पर्टिकुलर एक्सपेंडिचर मेंशन इन द बजट विच इज नॉट सब्जेक्ट टू द वोट ऑफ पार्लियामेंट इज कॉल्ड चार्ज एक्सपेंडिचर. राइट, मतलब ये हुआ कि भाई जो आपकी यूपीएससी के मेंबर्स की सैलरीज हैं, वो सरकार तो खैर बिल्कुल उनको कम नहीं कर सकती, रोक भी नहीं सकती, पार्लियामेंट भी उसको नहीं रोक सकती. अच्छा, आप देखो, पार्लियामेंट भी उनको नहीं रोक सकती. देखो कितनी इंपॉर्टेंस दी गई है फ्रीडम ऑफ इन द ऑटोनोमस एंड इंडिपेंडेंट फंक्शनिंग ऑफ मेंबर्स ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन. नॉट जस्ट दिस, इन फैक्ट द सैलरी अलाउंसेज ऑफ सीएजी है, ऑफ सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट जजेस है, प्रेसिडेंट है, इन सबकी सैलरीज भी चार्ज एक्सपेंडिचर ही है. ठीक है, सो यू नो डिक्लेयर द कॉन्स्टिट्यूशन, व्हेन इट डिक्लेयर सर्टन एक्सपेंडिचर्स टू बी चार्ज एक्सपेंडिचर, उसके बहुत सारे रीजंस होते हैं. One of the key reasons is, especially when it comes to declaring the salaries of certain important constitutional posts as charge expenditure, the big reason is to ensure independence and autonomous functioning of that institution and the members therein. Right. So, charged expenditure, inki jo salaries or conditional service hai, wo ek charge expenditure hoga. Right. Achha, ab ek last point hai, constitutional aspect ke upar, the functioning of public service commissions. Both the public levels of public service commissions, whether it is the union or the SPSC, they have to prepare something called annual reports. ठीक है, these annual reports go respectively to the president or the governor. SPSC की report governor को जाएगी, UPSC की report president को जाएगी. Right. Via the president and governor, these reports have to be sent to respective legislatures. तो parliament के पास UPSC की report जाएगी, state assembly के पास आपकी SPSC की report जाएगी. ठीक है, अब ये जो annual reports हैं, they have to go through president and governor. When the president or the governor, which means the government of the state or the central government, submits this report, annual report of UPSC to the parliament, it has to be accompanied by an ATR. What is ATR? Action taken report. अब इस annual report के अंदर कितनी ही, अच्छा सर ना, advisory role है आपका तो public service commissions का, right? तो कितनी ही advice, जितनी भी advice दी आपकी public service commissions ने, वो उस annual report में होगा. और बट एडवाइजरी रोल है तो फिर गवर्नमेंट कैन रिजेक्ट इट ऑल्सो. राइट, तो जो एनुअल रिपोर्ट जो प्रेसिडेंट या गवर्नर के पास आएगी, जब वो पार्लियामेंट के पास जाएगी या स्टेट असेंबली के पास जाएगी, उससे पहले इट द गवर्नमेंट विल हैव टू प्रिपेयर एन एक्शन टेकन रिपोर्ट इंडिकेटिंग वेरी क्लियरली दैट इन व्हाटएवर एरियाज द एडवाइस ऑफ द पब्लिक सर्विस कमीशन वॉज नॉट एक्सेप्टेड. कौन से एरियाज में सरकार ने जो एनुअल रिपोर्ट में एडवाइस दर्शाई गई है, बताई गई है, दैट द गवर्नमेंट डिड नॉट चूज टू एक्सेप्ट दैट एडवाइस, एंड इफ इट हैज नॉट चोजन टू एक्सेप्ट दैट एडवाइस, द गवर्नमेंट विल हैव टू एक्सप्लेन इन दिस ATR द रीजंस फॉर नॉन एक्सेप्टेंस ऑफ दैट एडवाइस. ठीक है जी, समझ आ गई बातें? सो रीजंस फॉर नॉन एक्सेप्टेंस ऑफ दैट एडवाइस. तो ATR में क्या होगा, अब दोबारा बता देता हूं. एनुअल रिपोर्ट गोज टू द रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट्स, थ्रू द गवर्नमेंट्स द एनुअल रिपोर्ट्स हैव टू बी सबमिटेड टू रिस्पेक्टिव लेजिस्लेचर्स, एंड व्हेन द एनुअल रिपोर्ट्स आर सबमिटेड विद रिस्पेक्टिव लेजिस्लेचर्स, इट हैज टू बी अकंपनीड बाय एन एक्शन टेकन रिपोर्ट प्रिपेयर्ड बाय द रिस्पेक्टिव गवर्नमेंट इंडिकेटिंग द एरियाज वेयर द गवर्नमेंट हैज डेविएटेड फ्रॉम द रिकमेंडेशंस एंड एडवाइस ऑफ द कंसर्न्ड पब्लिक सर्विस कमीशन, एंड ऑल्सो साइटिंग अप्रोप्रिएट रीजंस एज टू व्हाई दे एक्चुअली डेविएटेड.
ठीक है जी. सो दीज आर द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस जी विद रिस्पेक्ट टू द फंक्शनिंग ऑफ योर पब्लिक सर्विस कमीशंस इन सो फार एज योर पार्ट 14 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन इज कंसर्न. अच्छा, काफी पहले, आज नहीं, अब 2-4 साल पहले नहीं, 10-15 साल पहले एक अच्छा क्वेश्चन आया था यूपीएससी के ऊपर, पब्लिक सर्विस कमीशन के ऊपर, कि वॉट आर द प्रोविजंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन विच हेल्प इन सिक्योरिंग द इंडिपेंडेंस इन द फंक्शनिंग ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशंस. ठीक है, सो क्या प्रोविजंस हैं, कुछ तो हमने बात कर ही ली है अभी, राइट. इंडिपेंडेंस इन द फंक्शनिंग ऑफ ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशंस, तो वो कौन सी प्रोविजंस हैं? देखो, पहली बात तो ये है कि जो कंडीशंस ऑफ सर्विस है दे कैन नॉट बी ऑल्टर्ड टू डिसएडवांटेज, मतलब रिड्यूस नहीं की जा सकती वंस दे हैव बीन कमिटेड, एन इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ इंश्योरिंग इंडिपेंडेंस इन द वर्किंग ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशंस, राइट. सेकेंडली, जो इनकी सैलरीज होती हैं दे आर चार्ज एक्सपेंडिचर, ठीक है. थर्डली, दे कैन बी रिमूव्ड बट द रिमूवल कैन बी डन ओनली ऑन द ग्राउंड्स एंड इन द मैनर एंड द प्रोसीजर विच इज प्रिस्क्राइब्ड इन द कॉन्स्टिट्यूशन. देर इज नो अदर वे दैट द मेंबर्स ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन कैन बी रिमूव. सो अनदर प्रोविजन टू इंश्योर द इंडिपेंडेंस इन द फंक्शनिंग ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन इज वॉट, दैट द रिमूवल कैन बी डन ओनली ऑन द ग्राउंड्स एंड ऑन द बेसिस ऑफ द प्रोसीजर विच इज मेंशनड कैटेगोरिकली इन द कॉन्स्टिट्यूशन. ठीक है, आगे आइए. फोर्थली, डिसेबिलिटीज आफ्टर रिटायरमेंट. डिसेबिलिटीज आफ्टर रिटायरमेंट. अब सुनो, देखो बच्चे, एक बड़ा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट होता है कि एनीबडी हु हैज बीन अपॉइंटेड टू अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट, ही शुड बी एबल टू कंडक्ट हिमसेल्फ ऑटोनोमसली विदाउट फीलिंग एनी काइंड ऑफ प्रेशर फ्रॉम द गवर्नमेंट और फीलिंग एनी काइंड ऑफ पॉजिटिव प्रेशर ऑल्सो फ्रॉम द गवर्नमेंट. पॉजिटिव प्रेशर क्या होता है? काम कर दो, ये बाद में कुछ मिल जाएगा आपको. और बाद में कुछ मिलने का क्या होता है? ठीक है भी, आप अगर आप जब इस कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट से रिटायर कर जाओगे तो आपको सरकार के अंदर एक अच्छा ऊंचा ओहदा है, अच्छी पोस्ट पर लगा देंगे आपको, राइट. So one very important aspect of ensuring the independence of various constitutional posts, if not all of them, is ki after retirement the people who have been holding that position, that constitutional position, are not allowed to be, not eligible to be appointed under any government on any government job after they have retired. So they cannot hold any office of profit under the government, center or state after they have retired, right. To ye disability to aapki public service commission members ke upar bhi hai, ye disability aapki CAG ke bhi upar hoti hai ki koi bhi, once CAG retires he cannot hold any other office of profit under the government after retirement, kyunki otherwise what will happen is that during the course of his service, jab wo CAG hai, jab public service commission ke member hai, to bahut sari inducements aur allurements di ja sakti hain, hamare tarike se kaam karo, hamare ऊपर जो उल्टे सीधे काम किए वो मत एक्सपोज करो, और आफ्टर रिटायरमेंट आपको यहां या वहां उस पोस्ट पे लगा देंगे, अच्छी बड़ी सरकारी ओहदा या पोस्ट पे लगा देंगे, राइट. सो वन डिसेबिलिटी आफ्टर रिटायरमेंट, डिसेबिलिटीज आफ्टर रिटायरमेंट देयरफॉर बिकम्स अ वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट ऑफ सिक्योरिंग द इंडिपेंडेंस इन द फंक्शनिंग ऑफ वेरियस कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडीज इंक्लूडिंग पब्लिक सर्विस कमीशन. सो अगेन द सेम थिंग अप्लाइज ओवर हियर, मेंबर्स ऑफ पब्लिक सर्विस कमीशन आफ्टर रिटायरमेंट आर नॉट एलिजिबल फॉर अपॉइंटमेंट अंडर सेंटर और स्टेट गवर्नमेंट और एनी पर्टिकुलर पोस्ट, राइट. बट कुछ थोड़ी सी ऑप्शंस रहती हैं. अब वो ऑप्शंस क्या हैं? अब देखो, एक जो चेयरपर्सन है ऑफ यूपीएससी, ये तो सबसे पिनेकल पे पहुंच चुका है. एक तो अगर आप पब्लिक सर्विस कमीशन को देखो, अगर उसका पैकिंग ऑर्डर देखो, पैकिंग ऑर्डर का मतलब होता है एक इनफॉर्मल सी हायरार्की देखो, तो सबसे नीचे तो होगा मेंबर ऑफ एसपीएससी, उसके ऊपर आइडियली यू नो इन टर्म्स ऑफ सीनियोरिटी उसके ऊपर होगा चेयरपर्सन ऑफ स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन, इसके ऊपर हायरार्की में ऊपर कौन होगा? मेंबर ऑफ यूपीएससी, उसके ऊपर हायरार्की में कौन होगा? यूपीएससी का चेयरपर्सन. हालांकि ऐसा कोई फॉर्मल प्रोटोकॉल नहीं है, मैं सिर्फ एक इनफॉर्मल बात कर रहा हूँ, राइट. तो जो चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी है, इसके ऊपर तो कुछ है ही नहीं, इसके ऊपर तो कोई और ऐसी रिक्रूटिंग बॉडी तो है नहीं जिसके अंदर ही कैन बी एलिवेटेड और प्रमोटेड. सो चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी तो हैज नो फर्दर अपॉर्चुनिटी टू वर्क अंडर द गवर्नमेंट आफ्टर ही रिटायर्स. बट वॉट इफ यू आर सिंपली अ मेंबर ऑफ यूपीएससी? सो आफ्टर योर टेन्योर इज ओवर यू कैन बी अपॉइंटेड एज चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी, एलिवेट कर सकते हैं आपको एज चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी, और यू कैन ऑल्सो बी अपॉइंटेड एज चेयरपर्सन ऑफ एन एसपीएससी. मतलब जो भी ऑप्शंस आपको अवेलेबल हैं, डिसेबिलिटीज आफ्टर रिटायरमेंट को थोड़ा ध्यान से समझो, यू आर नॉट एलिजिबल आफ्टर रिटायरमेंट. एक तो रीअपॉइंटमेंट ऑन द सेम पोस्ट तो बिल्कुल नहीं हो सकती, मतलब आप मेंबर ऑफ यूपीएससी रिटायर हो रहे हो, 6 ईयर्स का टेन्योर खत्म हो रहा है, तो उसी पोस्ट के ऊपर आपको दोबारा लगा दिया, दोबारा रीअपॉइंटमेंट कर दिया गया एज मेंबर, वो तो हो ही नहीं सकता है, राइट. और गवर्नमेंट के अंदर चाहे सेंटर और स्टेट है, उसके अंदर किसी भी पोस्ट के अंदर आप यू कैनॉट बी अपॉइंटेड, राइट. बट थोड़ी सी ऑप्शन रहती हैं, लेकिन वो सारी ऑप्शन कहाँ हैं? विद इन दी ओवरऑल फ्रेमवर्क ऑफ दी पब्लिक सर्विस कमीशन ओनली. सो फॉर एग्जाम्पल, यूपीएससी के चेयरपर्सन के पास तो कोई अपॉर्चुनिटी है नहीं, बट दिस इज द पिनकल, इसके आगे कुछ बचता ही नहीं है, रीअपॉइंटमेंट तो हो ही नहीं सकती है चेयरपर्सन. देन मेंबर ऑफ यूपीएससी हैज टू ऑप्शन, हैज टू एवेन्यूज ओपन टू हिम सो टू स्पीक, ही कैन बी अपॉइंटेड एज चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी,
और ही कैन बी अपॉइंटेड एज चेयरपर्सन ऑफ अ स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन। ठीक है, आगे चलिए। अब व्हाट अबाउट चेयरपर्सन ऑफ अ स्टेट पब्लिक सर्विस कमीशन? इसके पास तीन एवेन्यूज हैं। चेयरपर्सन ऑफ एसपीएससी कैन बी अपॉइंटेड एज चेयरपर्सन ऑफ अनदर एसपीएससी, चेयरपर्सन ऑफ अनदर एसपीएससी, एंड और ही कैन बी अपॉइंटेड एज मेंबर ऑफ यूपीएससी, और ही कैन बी अपॉइंटेड एज चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी। ठीक है जी, तो ही कैन बी अपॉइंटेड एज चेयरपर्सन ऑफ एन एसपीएससी और मेंबर ऑफ यूपीएससी और चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी। ठीक है, जस्ट गिव मी अ मिनट। So just to recapitulate this, chairperson of UPSC has no avenues open to him, member of UPSC can become chairperson of UPSC or chairperson of another SPSC, State Public Service Commission, chairperson of SPSC has three avenues open to him, he can become chairperson of another SPSC, member of UPSC, or he can be made chairperson of UPSC. And what about an ordinary member of SPSC? The ordinary member of SPSC has four avenues. He can be made chairperson of the same SPSC that he is already a member. He can be made chairperson of another SPSC. He can be made member of UPSC. He can be made chairperson of UPSC. So he can be, again, four avenues open to him. He can be made chairperson of the same SPSC of which he is a member. Number two, he can be made the chairperson of another SPSC. He can be made member of UPSC, or he can also be elevated directly to the position of member of UPSC. ठीक है, तो इसको छोड़ के there are no further avenues open to, and this is an important provision to secure the independence in the functioning of public service commissions, that apart from, besides these positions to which they can be elevated, there is no scope for reappointment on the same position, that I already told you. There are no other avenues or options available to public service commission members, right? Acha, ab we are talking about what are the provisions in the constitution or outside which help us in securing the independence in the functioning of public service commissions. Ye char to humne kar li, ye jo last wali ki humne disabilities रिटायरमेंट की है, एक फिफ्थ एक कन्वेंशन थी, ये कॉन्स्टिट्यूशन प्रोविजन नहीं है। काफी देर से एक कन्वेंशन एस्टैब्लिश थी, अब मैं जब मैं कह रहा हूं कि कन्वेंशन एस्टैब्लिश थी तो मतलब वायलेट हो गई है। यूपीएससी में एक कन्वेंशन थी, इज अ चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी, द नेक्स्ट चेयरपर्सन जो भी बनेगा, ही विल बी द सीनियर मोस्ट मेंबर ऑफ द यूपीएससी, हु इज द सीनियर मोस्ट मेंबर, सबसे काफी देर से जो जिसका टेन्योर सबसे लंबा हो गया है, तो ही विल ऑटोमेटिकली गेट एलिवेटेड टू द चेयर पोजिशन ऑफ चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी। ठीक है, तो ये कन्वेंशन, यू नो दिस कन्वेंशन इज एन इंपॉर्टेंट वन, बिकॉज दिस एटलीस्ट रिड्यूसेज द डिस्क्रिशन ऑफ द गवर्नमेंट इन अपॉइंटिंग एनी वन, एनी टॉम, डिक एंड हैरी एज द चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी। सो अगर दिस कन्वेंशन वॉज एस्टैब्लिश, इट वॉज अ वेरी गुड कन्वेंशन टू बी एस्टैब्लिश, दैट ऑटोमेटिकली द सीन, जैसे आपका जो सुप्रीम कोर्ट के अंदर होता है कन्वेंशन बनी हुई है, अब तो उसके पास उसके पीछे लीगल बैकिंग भी है कोर्ट के डिसीजंस की, कि द नेक्स्ट चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया विल बी द सीनियर मोस्ट जज ऑफ सुप्रीम कोर्ट। तो एक सिमिलर प्रोविजन आपकी ऑपरेट करती थी एज अ मैटर ऑफ कन्वेंशन ओनली इन यूपीएससी, नॉट एसपीएससी, दैट द सीनियर मोस्ट मेंबर ऑफ द यूपीएससी विल बिकम द नेक्स्ट चेयरपर्सन, राइट? बट दिस कन्वेंशन हैज बीन वायलेटेड इन 2015, सीनियर मोस्ट मेंबर को नहीं लगाया गया, किसी को बाहर से लाके, एक कुछ एक रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर को बाहर से लाके चेयरपर्सन ऑफ यूपीएससी ही वॉज
appointed, right? So these are the provisions that deal with the, as I said, which help in ensuring the independence in the functioning of public service commissioners. So ye thoda bachcha maine kafi briefly discuss kiya hai public service commission ki jo membership aur jo functioning hai, including the removal procedures and what provisions exist for their securing their independence. But if you want to go into details of the critical review of the working of public service commissions ki working mein kitne lacunas aa gaye hain, kya problems aayi hain, especially at the level of SPSCs, uske liye fir I would recommend that you can, you know, obviously look up lectures on PrepLadder platforms. Bahut detail mein maine bataya hai ki jo functioning hai aapki public service commissions ki, usme kya kya problems aayi hain and how those problems can be overcome. But for this lecture, this is the extent to which I will go, and I hope you were able to understand at least the constitutional profile insofar as the functioning and composition strength, etc., of a public service commission is concerned. Okay. And before I wind up, just a small bit of information for you. PrepLadder people keep on holding this IAS scholarship test from time to time. So avail this opportunity, because if you qualify with good marks in this test, you will be given assured scholarships, and which includes even up to 50% fee waiver for whatever the fee which has to be paid. So you will get up to 50% fee waiver if you perform good in that scholarship test. So these tests are held on a regular basis. So I think the link is provided in the description. You can, if you want to look at some more details, so obviously it is provided there, right? So let's hope this lecture was fruitful. It was informative. Thank you. See you next time.